for the welfare of our society without any self-benefit. So welcome you all in today's program. First, I would like to introduce Sainath Charitable Trust. I wish to express some words about this trust, which is a non-profitable trust and initiated by a great businessman, Mr. Alok Gupta, in 2008. मिस्टर आलोक गुप्ता ने वर्ष 2008 में साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना की, जिसे बाद में नितिन भगेरिया जी ने मैनेजिंग ट्रस्टी के रूप में ज्वाइन किया। साईनाथ ट्रस्ट के मुख्य संरक्षक श्री राजीव अरोड़ा जी के मार्गदर्शन में साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट निरंतर समाज के लिए कार्य कर रही है। इनके मार्गदर्शन में जरूरतमंद विद्यार्थियों, पुलिस कर्मियों, कैदियों, बाल सुधार गृह के बच्चों के उत्थान और विकास के लिए निरंतर कार्य किया जा रहा है। समाज के जन सामान्य वर्ग के लिए भी लगातार साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट मेडिकल कैंप, ब्लड डोनेशन कैंप, निशुल्क भोजन एवं वस्त्र वितरण भी करवाती आ रही है। हाल ही में रिसेंटली ट्रस्ट की कोलकाता इकाई एवं दिव्यांग प्रकोष्ठ का भी संचालन शुरू किया गया है। ट्रस्ट कॉलेज एवं स्कूल विद्यार्थियों के लिए समय समय पर स्किल डेवलपमेंट programs भी arrange करती है। During COVID-19, as we are aware about this COVID pandemic period, which is a very crucial period for us, but we are facing it positively. So, during this period, Mahatma Gandhi Hospital के सहयोग से plasma दान जागरूकता अभियान एवं camp भी SNCT arrange कर रही है। इस प्रकार के कार्यक्रम से पूर्व ट्रस्ट ने ऐसे दो सफल आयोजन, which is related to lifetime achievement awards, ऐसे दो प्रोग्राम SNCT has organized for अग्रवाल समाज। ट्रस्ट में सभी संप्रदाय के लोग जुड़े हैं, अतः किसी संप्रदाय विशेष के लिए न होकर संपूर्ण समाज को समर्पित ट्रस्ट साईनाथ ट्रस्ट भविष्य में भी अपनी जिम्मेदारियों के निर्वहन को लेकर कटिबद्ध है। सो अ वेरी बिग हैंड फॉर द SNCT एंड विद दिस नोट द साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट अ नॉन प्रॉफिटेबल ट्रस्ट जो निरंतर समाज सेवा में लगी हुई है, आज उन्होंने ये इनिशिएट किया है द फर्स्ट लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020, व्हिच इज अ ग्रेट इनिशिएटिव टेकन बाय साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट इन एसोसिएशन विद सेवाधान निधि लिमिटेड। एंड टुडेज प्रोग्राम इज ऑर्गेनाइज्ड फॉर जैन जैन समाज सम्मान समारोह। द एमिनेंट पर्सनैलिटीज आर फ्रॉम जैन समाज हु आर रिग्रेसली वर्किंग फॉर द बेनिफिट ऑफ आवर सोसाइटी। So thank you so much to be here with us for this program and for joining us for this great initiative taken by Saina Charitable Trust. Now I would like to invite Dr. Anupam Jain. Dr. Anupam Jain to welcome you all for this program. For the formal welcome, I would like to invite Dr. Anupam Jain. Please, sir, please give your welcome note for this program. Thank you, ma'am. Thank you. A very good morning and Jai Janendri to all respected members and my colleagues. I, Dr. Anupam Jain, member SNCT and coordinator Jain Samaj Samman Samaro, currently working with LBS PG College as an associate professor and head Department of Commerce, extends a warm welcome to all of you in Jain Samaj Samman Samaro, organized by Saainath Charitable Trust. I especially welcome Professor S.C. Bardia, Professor Anil Mehta, Dr. Ravi Jain, Shri Rajendra Godhaji, Dr. Prabha Lohadia, Dr. R.K. Chhabra, Dr. Saroj Kochar, Dr. N.M. Jain, Dr. Abhay Kumar Nahar, Shri Tara Chanji Patni, Mahendra Patni Ji, Shri Kabal Babu Jain, Shri Pramod Kumar Jain, Shri Bhanu Kumar Jain, Shrimati Indra Jain, Shrimati Saroj Godha, and all. And I am very much thankful to our patron, Rajiv Arora Ji, Engineer Alok Ji, and Nitin Bhagiria, who have given me this opportunity to coordinate this program. Simultaneously, I am thankful to Pratik Lohadia Ji for giving this immense support to coordinate this program. We are highly grateful to all the respected and renowned dignitaries of our society who gave this privilege to honor them for their precious work. This is only an attempt to show our gratitude towards them. At present, all are going through a crucial period of COVID pandemic. That's why
we all are here today at the virtual platform of SNCT. But it proves that this pandemic cannot be stopped or aspirants, and it will end soon. So be helpful, be hopeful, because hope smiles from the threshold of the year to come, whispering it will be happier. And we can say that one can cut all the flowers, but cannot keep spring from coming. So is raat ki subah jarur hogi. As you all know that SNCT is a non-profitable organization working in the field of human welfare. In recent years, we at SNCT achieved high goals related to the betterment of our society. SNCT believes that social welfare is possible only through a strong, dedicated human chain, and we feel highly privileged to organize today's Samman Samaroh, another feather in our cap, to honor the eminent personalities of our society who have been working continuously for the welfare of the society. I once again welcome you all in this platform, in this Jain Samaj Samman Samaroh. Thank you very much. Thank you so much, sir, for this warm welcome. Thank you so much. As we know that everything must have a beginning, and the beginning must be linked to something that went before. So to link with the chain of beginning, now I would like to invite Mr. Alok Gupta. As I told you before, that SNCT is the brainchild of Mr. Alok Gupta. So I would like to invite sir, who is the Mahasachiv of Jaipur Jila Congress, to give a brief introduction about SNCT. Please, sir. Namaskar. यहाँ पधारे हुए सारे सम्मानीय जन और वरिष्ठ नागरिक जन, आज हम इस प्लेटफॉर्म पे आए हैं वो हमारे सबसे महत्वपूर्ण अनुपम जैन, डॉक्टर अनुपम जैन की बदौलत और प्रतीक लुवाड़िया जी की, जिन्होंने एक मुहिम चालू करी हमारे साइना चैरिटेबल ट्रस्ट में कि जैन समाज को जोड़ने का, और जैन समाज के जितने वरिष्ठ नागरिक हैं जिन्होंने समाज के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, क्योंकि कहना बड़ा आसान है कि काम होते हैं और काम हो जाते हैं, लेकिन उसके करने के लिए एक सूत्रधार हमेशा चाहिए होता है, क्योंकि इस समाज में हर जगह काम करने के लिए एक अग्रणी व्यक्ति की आवश्यकता पड़ती है कि पहले कौन आएगा। बचपन में भी हम लोग बात करते थे, आप लोग सब सम्माननीय हैं, सब मेरे से बहुत उम्र में बड़े हैं, लेकिन जो काम आप लोगों ने करा है आगे आने का और अपने साथ लोगों को लेकर चलने का समाज के अंदर, वो एक बहुत बड़ी चीज करी है जिसकी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आपने अपने मार्गदर्शक में चलते हुए अपने ऊपर वालों को सबको साथ लेकर चला है और समाज के अंदर नई नई स्थापना करी है, चाहे वो कुछ बनाने का हो, मंदिरों की स्थापना करी हो, बच्चों को पढ़ाने की शिक्षा पद्धति के अंदर स्थापना करी है। मैं यहाँ पे नाम अलग अलग नहीं ले सकता, लेकिन आप सब लोगों का अपना एक दायित्व रहा है, आप सब सम्मानित लोगों ने एक दायित्व अपना पूरा करा है आपके इस समाज को, इस सोसाइटी को और पूरे भारतवर्ष को एक बनाने के लिए। आईना चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना हम लोगों की, मेरी शुरुआत 2004 की करी हुई है। साइना चैरिटेबल ट्रस्ट के साथ में सबसे पहले हमारे नितिन जी जुड़े थे इसके अंदर, जिन्होंने इसको अग्रिम बनाने के लिए और कार्यकृत करने के लिए बहुत से काम किए हैं। स्कूलों में बच्चों को स्वेटर वितरण कराना, स्कूल यूनिफॉर्म देना, जितने राजकीय माध्यमिक विद्यालय हैं बालिकाओं के उसमें 10वीं और 12वीं की बालिकाओं को छात्रवृत्ति दिलवाना, हमारे पास में एक पिछले साल में एक महिला आई थी जिनका निवेदन था कि उनके बेटे की स्कूल फीस नहीं जा रही, स्कूल भी इनफैक्ट इंजीनियरिंग फीस, ये नितिन जी के द्वारा संपन्न हुआ। वो अभी थर्ड ईयर के अंदर पढ़ रहा है, इस साल भी उसकी फीस का इन्होंने इंतजाम किया है। के अंदर इन्होंने सहयोग किया, काफी चीजें इस तरह की करी गई हैं। कोविड के टाइम पे हम लोगों ने इन सब, हमारे जितने भी कार्यकर्ता रहे और जितने भी हमारे साथी हैं, इन साथियों की मदद से हमने 7,616 पुलिस कर्मियों को सम्मान पत्र वितरण करे गए हैं, जिन्होंने कोविड के अंदर एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कई डॉक्टर्स को भी सम्मानित किया है कोविड में रहते हुए, सैनिटाइजेशन, खाना वितरण करना, और ये कई तरह की मुहिम हम लोगों ने चलाई है। आज हम लोग इसलिए सम्मानित हुए हैं यहाँ पे ताकि हम आप लोगों को सम्मान कर सकें,
जो हमारा एक दायित्व है ताकि इससे प्रेरित होके और लोग आगे आ सके। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच फॉर योर कमेंडेबल वर्ड्स एंड फॉर गिविंग द ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट एसएनसीटी हु इज वर्किंग एंड फॉर दिस नोट आई वुड लाइक टू से मंजिल मिल ही जाती है एक दिन, ये कोई मुकद्दर का खेल नहीं होता, अगर कोशिश ही ना करे इंसान तो कामयाबी से मेल नहीं होता, तो हेड्स ऑफ टू योर कोशिश। एंड आई मस्ट पॉइंट आउट हियर that success is not possible without teamwork. So, my heartfelt congratulations to the SNCT team for their selfless efforts for the betterment of our society. Thank you so much, SNCT. So, in the continuation of this chain, now this is the time to felicitate our delegates who are here with us, and we wish to express our honor. We wish to express our respect and gratitude to them for their selfless work. I wish to point out here that the sequence of our the list of our delegates is according to the alphabetic order. So I would like to call them according to their names and the alphabetical order we have set for this felicitation. Although this is arranged according to the alphabets, but first I would like to introduce Mr. Tara Chand ji Patni. Unka swasthya theek na hone ke karan wo humse baat nahi kar rahe hain abhi, lekin wo yahan par hamare saath hi hain aur wo bahut dil se chahte the ki wo is program ka hissa bane. Nahi, Tara ji Patni mere saath hain ji. Tara Chand ji hamare saath hain aap bolo apne dekho meeting mein. Yes. Welcome, sir. Thank you so much to be here with us, sir. Thank you so much. Thank you. जी बिल्कुल। तो जोर से बोलिए। सबसे पहले ये स्क्रीन पे मैं तारा चंद जी को लेके आ रहा हूँ। जी, I would like to introduce तारा चंद जी। देख रहे हैं सब। मिस्टर तारा चंद जी पाटनी जिन्होंने मंदिर के निर्माण के लिए साल 1956 में बापू नगर जैन समाज के। यस, नमस्ते सर। गुड मॉर्निंग साहू जी। डोक नमस्ते। जय जिनेंद्र सर। जय जिनेंद्र साहब। हेड्स ऑफ टू योर विल पावर सर, थैंक यू सो मच टू बी हियर विद अस। वेरी नाइस। सर ने बापू नगर जैन समाज को अपनी तरफ से 133 वर्ग गज जमीन प्रदान की मंदिर के निर्माण के लिए। बहुत सारे ऐसे कार्य किए सर ने समाज सुधार के लिए, समाज निर्माण के लिए, जिनको आज गिनना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन फिर भी उसमें से कुछ प्रमुख कार्य जो उन्होंने किए उसको मैं आप लोगों को जरूर बताना चाहूंगी। सर ने सर श्रमण संस्कारी संस्थान सांगानेर जयपुर के संस्थापक सदस्य हैं और उसी संस्थान के संरक्षक सदस्य हैं साल 2000 से। सम्मेद शिखर जी गुणायतन ज्ञान मंदिर के संस्थापक सदस्य हैं और साथ ही साथ सर भारतवर्ष दिगंबर जैन महासमिति के भी विशिष्ट सदस्य रहे हैं। बापू नगर जयपुर जैन चिकित्सालय के अध्यक्ष हैं 1 जनवरी 2010 से और मुख्यमंत्री राहत कोष कोविड-19 के दौरान सर ने मुख्यमंत्री राहत कोष में 5 लाख रुपए जो कि जयपुर जैन समाज द्वारा इकट्ठे किए गए वो उन्होंने मुख्यमंत्री राहत कोष में सर की ही इंस्पिरेशन से ऐसा पॉसिबल हो सका। वेरी बिग हैंड फॉर श्री ताराचंद जी पाटनी जी के लिए जिनके सहयोग से 5 लाख रुपए कोविड-19 राहत कोष में जमा कराए जा सके फॉर दिस पेंडेमिक पीरियड। थैंक यू सो मच सर, आपका यहाँ होना ही, आपकी उपस्थिति ही हमें बहुत सम्मान का अनुभव कराती है। यहाँ पर आप यहाँ हमारे बीच हैं, यही हमारे लिए बहुत बड़े सम्मान का विषय है। थैंक यू सो मच। जी अनम्यूट करो, आर्टिस्ट आपको अनम्यूट करो। प्रतीक जी सर कुछ कहना चाह रहे हैं हमसे, प्लीज प्लीज सर। सर आप वॉइस क्लियर नहीं, सर प्लीज अनम्यूट कीजिए। प्रतीक जी अनम्यूट करो, विश्व पाटनी जी को अनम्यूट करो। प्रतीक जी
आपका जो ये प्रयास है बहुत अनुकरणीय है, इससे समाज के लोगों को बहुत बल मिलेगा, कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी, यही मेरी भावना है। इस तरह के आयोजनों से समाज को एक संगठन के रूप में आप जोड़ रहे हैं, ये प्रयास आपका बहुत बढ़िया है। धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत थैंक यू सो मच सर। माफी चाहता हूँ, मैं ज्यादा बोल नहीं पाया। नहीं नहीं सर, आपके जो भी आशीर्वचन हमें सुनने के लिए मिले अभी, उसी से हम बहुत सम्मान का अनुभव करते हैं। थैंक यू सो मच। वेलकम सर। रुचि जी नेक्स्ट पीछे सर करने। जी जी सर, सो नाउ इन दिस चेन ऑफ फेलिसिटेशन आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर अभय कुमार नाहर जी। डॉक्टर अभय कुमार नाहर who is working as senior surgeon in charge of trauma center since past 15 years and joint dispersing officer DDO SMS hospital Jaipur. His contribution in sorry for interruption. Sorry, because of some technical issue. So, Dr. Abhay Kumar Nahar ji, who is working as senior surgeon in charge of trauma center since past 15 years and joint dispersing officer DDO, SMS Hospital, Jaipur. His contribution in medical field is countless actually. We can't count the contribution of Dr. Abhay Kumar Nahar ji. He has worked in uplifting a small polytrauma ward in SMS hospital to our trauma center, which is now dealing with all trauma emergencies from Rajasthan, UP, Haryana. His entire team has been giving great services for the betterment of our society. During his tenure, if we talk about his tenure, during his tenure in the trauma center, sir has attended Jaipur bomb blast casualties, mass casualties in Gujar Agitation, Indian Oil, Sitapura blast, and many other such incidents. Sir is presently working as a corona warrior in the trauma center. A very big hand for Dr. Abhay Kumar Nahar ji in this crucial period of COVID-19 pandemic. He is working as a corona warrior. He is providing 24/7 consultation and required surgical intervention to the Jain Saints. Sir has awarded for operating Jain Sant by Prayag Jain Sangh Jaipur, and he is also working as executive member of Jain Social Group Central and participated in many social activities under JSG Central, like body donation of medical college, eye donation, blood donation camps, grass distribution at Hingoya Goshala, installation of water hut. There are so many things, as I said before, countless work done by Dr. Abhay Kumar Naharji for the welfare of our society. Welcome, sir. Welcome here at SNCT for this program. We feel highly grateful to have you with us for this program. Sir, I would like to invite you to speak something about your tenure and about your social work here. Please, sir. Thank you, Ruchi ji. Aapne mera bahut acha introduction de diya aapne. मैं सर्वप्रथम साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के आयोजक जो हैं और वर्ष 2020 के जो सम्मानित सदस्यगण हैं एवं जूम में उपस्थित समस्त महानुभाव को सादर जय जीवन करता हूं मैं। सर्वप्रथम मैं चैरिटेबल ट्रस्ट के आयोजकों को तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इस अवार्ड के लिए मुझे सम्मानित किया एवं मुझे प्रोत्साहित किया कि मैं भविष्य में भी इसी तरह के सामाजिक और जो भी धार्मिक सामाजिक और जो भी कार्य है वो मैं करता रहूं। आयोजक डॉक्टर अनूप जैन ने मुझे साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के बारे में बताया कि यह ट्रस्ट काफी जरूरतमंद गरीबों को स्कॉलरशिप बांट रही है, बच्चों को बुक्स बांट रही है, कैदियों के लिए कुछ काम कर रहे हैं, बाल सुधार के लिए काम कर रहे हैं और ये निरंतर ब्लड डोनेशन कैंप, मेडिकल कैंप लगाते रहते हैं, निःशुल्क भोजन व्यवस्था एवं कपड़ों का वितरण करते हैं,
जो कि एक अत्यंत ही प्रशंसनीय कार्य है। साथ ही इन्होंने अनूप जी ने बताया कि इन्होंने कोरोना काल के अंदर महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज के साथ मिलकर के एक वो जो सीरम जो होता है प्लाज्मा जो होता है उसके डोनेशन के लिए उन्होंने अवेयरनेस कैंप लगाए, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण सहयोग रहा समाज को इनका। अतः मैं इन विषम परिस्थितियों में जो ये कार्य कर रहे हैं इसके लिए मुझे भी काफी प्रेरणा मिली है। अतः मैं समस्त आयोजकों को इस नेक कार्य के लिए धन्यवाद देता हूं, एवं मैं अपने आप को भी इस ट्रस्ट को निछावर करता हूं कि जब कभी भी जरूरत पड़े तो मैं इस इनकी सेवाओं के लिए समर्पित रहूंगा। साथ में मैं अभी जो कोरोना का जो महाकाल चल रहा है इसमें सभी देश विदेश के सभी लोग इससे ग्रसित हैं, एवं जो एक भय की स्थिति बनी हुई है इसमें मैं एक छोटा सा संदेश या आप सबसे एक निवेदन करना चाहूंगा कि इस बीमारी से डरे नहीं, और ये जो अभी देख रहे हैं ट्रेंड इसका धीरे धीरे काम हो रहा है, अपन को बेसिकली सैनिटाइजेशन है, अपने को थोड़ा सा ये जो मास्क का उपयोग है और सोशल डिस्टेंसिंग है, भीड़ से है, इनसे अपने को बचना है। इस बचने से अपन सिर्फ अपना ही भला नहीं कर रहे हैं, अपन अपने को सुरक्षित रख रहे हैं, अपने परिवार को सुरक्षित रख रहे हैं, अपने समाज को सुरक्षित रख रहे हैं, अपने देश को सुरक्षित रख रहे हैं। अतः मैं आप सबसे हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि इस जब तक कि ये कोई मेडिसिन इसकी नहीं आ जाए या जब तक कोई इसका वैक्सीन नहीं आ जाए तब तक आप जो भी गाइडलाइंस गवर्नमेंट दे रही है या जो भी अच्छे अच्छे डॉक्टर्स दे रहे हैं कृपया उनको आप फॉलो करें, और इससे अपन अपना भी भला करेंगे, अपने देश का भी भला करेंगे। जय जिनेंद्र। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच फॉर योर इंस्पिरेशन। और सर ने इस आज SNCT के प्लेटफॉर्म पे सबको अवेयर करने की भी कोशिश की है कि ड्यूरिंग COVID-19 पेंडेमिक हम सबको क्या प्रिकॉशंस रखने चाहिए। थैंक यू सो मच सर, और हम बहुत सम्मान का अनुभव करते हैं कि आप जैसे लोग हमारे साथ हैं, समाज के ऐसे गणमान्य लोग जो लगातार समाज के भले के लिए अपने निजी हित को ध्यान में ना रखते हुए दूसरों के लिए काम कर रहे हैं। थैंक यू सो मच सर, एंड वी थैंक यू वेरी मच। ऑनर्ड सभी साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के आयोजक का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने सफलतापूर्वक ये प्रोग्राम का आयोजन किया। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। नाउ इन दिस चेन आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस प्रोफेसर अनिल मेहता जी। प्रोफेसर अनिल मेहता जी प्रोफेसर ऑफ मैनेजमेंट स्कूल ऑफ लीगल स्टडीज बनस्थली यूनिवर्सिटी बनस्थली। डॉक्टर अनिल मेहता जी इज प्रेजेंटली वर्किंग एज प्रोफेसर ऑफ मैनेजमेंट School of Legal Studies, Banasthali University, Banasthali. He has also worked as Professor, School of Business and Commerce, Manipal University, Jaipur. Professor and Head Department of Business Administration, University of Rajasthan. Director, University 5-Year Law College, and Director, Center of Entrepreneurship Development, University of Rajasthan. Sir has more than 39 years of teaching experience. He has also worked as Vice Principal, University Maharani's College, Jaipur. And he has published more than 40 articles and research papers in leading journals and participated in more than 70 national and international conferences in various capacities. 35 interviews have already been awarded PhD under his supervision. And I feel highly proud to announce here that Professor Mehta has authored 11 books related to business and management, personality development and soft skills. He has edited 2 books on productivity, performance in work culture, and training for change. Professor Mehta is a well-established trainer of the state and has been conducting training programs for large numbers of corporate, government, and academic institutions in the field of soft skills, management, and HRD in Rajasthan and other states. And I feel that education academics ka koi hi shayad aisa koi व्यक्ति होगा जो सर को नहीं जानता होगा या जिसने सर के सेशन अटेंड नहीं किए होंगे। आई एम अ ट्रू एप्रिशिएटर ऑफ सर सेशंस बिकॉज पर्सनली मैंने बहुत सारे सेशन सर के अटेंड किए हैं। सो आई फील सभी लोग सर को बहुत अच्छे से जानते हैं, एजुकेशन फील्ड में सर जो काम कर रहे हैं और साथ ही साथ सोशल वेलफेयर के लिए भी सर लगातार काम में लगे हैं। सर वेलकम हेयर एट SNCT and thank you so much to be here with us. Thank you so much sir. And sir now I would like to invite you ki please aap address kariye kuch SNCT ke platform se sir please.
बहुत बहुत शुक्रिया ऋषि जी फॉर अति सुंदर शब्दों में मेरा परिचय देने के लिए। धन्यवाद सर, इट्स माय प्लेजर। साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा आज इस सम्मान समारोह का आयोजन किया गया है, मैं इसके लिए हृदय के अंतःकरण से ट्रस्ट का आभारी हूं। भाई आलोक जी, भाई नितिन जी और डॉक्टर अनुपम जैन कार्यक्रम संयोजक, वास्तव में हम सभी की ओर से बधाई और साधुवाद के पात्र हैं जिन्होंने कि यह उपयुक्त समझा कि समाज के कुछ चुनिंदा व्यक्तियों का सम्मान किया जाए। इस ट्रस्ट की विभिन्न गतिविधियों को जब मैंने सुना और जब मैंने जाना इनके बारे में, तो मैं बड़ा प्रभावित हुआ इस रूप में कि इतनी सारी गतिविधियों को ट्रस्ट ने अपने हाथ में लिया और ट्रस्ट इस बात के लिए समाज को प्रोत्साहित करता है कि जिस क्षेत्र में भी जिन गणमान्य नागरिकों की या किसी भी की रुचि हो, जाति, भाषा, धर्म, लिंग, किसी आधार पर कोई भेदभाव के बिना जिस व्यक्ति की भी समाज के लिए कुछ करने में अभिरुचि है, वो ट्रस्ट से जुड़ सकता है और अपना योगदान दे सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि योगदान छोटा है या बड़ा है, वित्तीय रूप में है या किसी और रूप में, ये बात महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन समाज की सेवा की भावना से किया गया कार्य सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। और निश्चित तौर पर इस रूप में इस ट्रस्ट के प्रयास और अभी तक की प्रगति की जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम होगी। सबसे अधिक बात जो महत्वपूर्ण की है वो यह है कि इस साईनाथ ट्रस्ट ने किसी एक संप्रदाय को या किसी एक धर्म पर ही अपना पूरा ध्यान केंद्रित नहीं किया, लेकिन समाज के उत्थान के लिए जो भी अच्छे कार्य हो सकते हैं, एक क्षेत्र के लिए या एक राष्ट्र के लिए या एक नगर के लिए जो कुछ भी अच्छा हो सकता है, उस कार्य को ट्रस्ट के सदस्यों ने और साथ में जुड़े अन्य व्यक्तियों ने ट्रस्ट के साथ उस कार्य को किया, इसके लिए ये वास्तव में एक बहुत बड़ी बात है। और मैं कहूंगा कि सभी लोग जो ट्रस्ट में सक्रिय से जुड़े हुए हैं वो एक तरह से साधुवाद के पात्र हैं। निश्चित तौर पर आज का ये कार्यक्रम उन लोगों के लिए तो महत्वपूर्ण है जिनका कि आप सम्मान कर रहे हैं, लेकिन इस कार्यक्रम की उपादेयता इस रूप में है कि इस कार्यक्रम में आज जो लोग शरीक हुए हैं उन्हें इस बात की अभिप्रेरणा मिलेगी कि आने वाले समय में वे लोग भी अपना योगदान किसी न किसी रूप में दें। और हम लोग वरिष्ठ नागरिक के रूप में शायद हमें भी इस बात की एक नई ऊर्जा मिलेगी कि हम अपने जीवन में किसी भी रूप में समाज के उत्थान के लिए सेवा भावना से, बिना किसी अपेक्षा भाव से, हम जो कुछ भी समाज के लिए कर सकते हैं हम जरूर करने का प्रयास करें। निश्चित तौर पर ये सम्मान मुझे लगता है कि अब आने वाले समय के लिए एक स्टार्टर पॉइंट है जिसमें कि हम और अधिक जोश के साथ और अधिक निष्ठा और कर्तव्य भावना के साथ समाज से जुड़ेंगे, ट्रस्ट के साथ जुड़ेंगे। मेरा संबंध मूलतः शिक्षा से, प्रशिक्षण से और कौशलता से रहा है। मैं आज इस मंच पर साईनाथ ट्रस्ट को इस बात के लिए आश्वस्त करता हूं कि शिक्षण, प्रशिक्षण, कौशलता विकास या किसी भी रूप में मैं यदि कुछ योगदान इस ट्रस्ट के माध्यम से दे सकूं, समाज के लिए कुछ कर सकूं, शायद मैं इसके लिए अपने आप को धन्य मानूंगा। एक बार पुनः अनुपम जी का, नितिन जी का, आलोक जी का एवं अन्य पदाधिकारियों का हृदय के अंतःकरण से बहुत बहुत आभार, इस सम्मान के लिए बहुत बहुत साधुवाद और धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच सर फॉर योर कमेंडेबल वर्ड्स। थैंक यू सो मच। एंड इट इज सेड एजुकेशन इज नॉट द फीलिंग ऑफ अ पेन बट द लाइटिंग ऑफ अ फायर। और सर आप जैसे गणमान्य लोग इस
फायर को आगे ले जाने में पूरे तरीके से अपना योगदान दे रहे हैं. थैंक यू सो मच सर टू बी हियर विद अस फॉर टुडेज प्रोग्राम. थैंक यू. थैंक यू. नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस श्री भानु कुमार जी जैन हु इज हियर विद अस फॉर दिस लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रोग्राम एंड वन ऑफ द अवार्डीज ऑफ टुडेज प्रोग्राम फॉर द सोशल वर्क. श्री भानु कुमार जी जैन जिन्होंने एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में समाज के उत्थान के लिए बहुत सारे कार्य किए हैं और बहुत ऐसी संस्थाएं हैं सोशल वर्क से संबंधित जिसमें वो एक उपाध्यक्ष कार्यकारिणी सदस्य के मानद मंत्री के रूप में उन संस्थाओं के सदस्य रहे हैं. उन्हीं में से कुछ संस्थाओं के नाम मैं यहाँ बताना चाहूंगी. भानु कुमार जी जैन तीर्थ क्षेत्र रक्षा कमेटी के उपाध्यक्ष हैं और श्री वीर सेवक मंडल जयपुर के मानद मंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं और साथ ही साथ वो कार्यकारिणी राजस्थान जैन सभा कार्यकारिणी के सदस्य हैं और श्री महावीर शिक्षा परिषद जयपुर कार्यकारिणी के भी सदस्य के रूप में कार्य कर रहे हैं भानु कुमार जैन जी. श्री दिगंबर जैन मंदिर कमला नेहरू नगर जयपुर दिगंबर जैन मंदिर की कार्यकारिणी के सदस्य के रूप में कार्य कर रहे हैं और साथ ही साथ दिगंबर जैन मंदिर महावीर नगर की कार्यकारिणी के सदस्य भी हैं भानु कुमार जैन जी जो लगातार विदाउट एनी सेल्फ बेनिफिट सेल्फलेस मोटिव के साथ सोशल वर्क कर रहे हैं. सो मैं इनवाइट करना चाहूंगी भानु कुमार जैन जी को यदि वो इस समय हमारे साथ यहाँ उपस्थित हैं इस प्रोग्राम में कि प्लीज सर एड्रेस आवर ऑडियंस. भानु कुमार जैन जी. भानु कुमार जी शायद हमारे को छोड़ के चले गए हैं अभी. ओके ओके सर. So, because of some reason, I think Bhanu Kumar Jain ji is not here with us. Although he has joined the program, but due to some reasons, he is not here with us. Yes. So now, if we join again, then definitely we would request him to introduce or to address our audience. डॉक्टर रोशी कुमार जी नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट आवर नेक्स्ट इंट्रोड्यूस आवर नेक्स्ट अवार्डी मिसेस इंदिरा जैन बड़जातिया जी. मिसेस इंदिरा जैन बड़जातिया जी हु इज अ मोटिवेशनल स्पीकर. इंदिरा जी अपना माइक ऑन कर लें. वेलकम मैम. Welcome in today's program that is Lifetime Achievement Award 2020. Welcome Indra ma'am. Can you listen to me? Yes. Okay. Thank you so much ma'am to be here with us. We feel highly privileged to have you here with us. Ma'am is a motivational speaker and investment consultant. She is also a financial advisor in LIC and post office and investment consultant in mutual funds and bonds. And Mediclaim. During her tenure, ma'am has worked as a senior karyakarta at BJP, National Co-Minister of Shri Bharatvarsha Digambar Jain Mahila Mahasammelan, National Working President Pulak Manch Parivar, President Pulak Manch Parivar Jaipur Branch, State Vice President Rajasthan Jain Yuva Mahasabha. The list is very long and the list shows the highly experienced tenure of ma'am. That is, she has worked as an advisor, Samuhik Jain,
आराधना संस्था संस्कृत महिला सम्मेलन एट 2006 and 2018 को मिनिस्टर ऑफ श्रवण बुगलो कमेटी एंड हम हैव बीन अवार्डेड एज विद सशक्त नारी सम्मान एंड नारी गौरव सम्मान. और मैम ये हमारे लिए गौरव की बात है एंड बीइंग एन फीमेल आई पर्सनली वांट टू कांग्रेचुलेट यू फॉर दिस अवार्ड. थैंक यू सो मच मैम. This is the Nari Gaurav Samman and so many awards are here. So I feel that this is a countless number of awards. Now, ma'am, I would like to invite you to address our audience. Please, ma'am. Thank you, ma'am. वैसे तो मैं बहुत छोटी सी हूँ, ऐसा कुछ वो नहीं है, लेकिन जब जरूरत पड़ती है तो काम करना अच्छा लगता है समाज के लिए. मैं विभिन्न संस्थाओं से जुड़कर कई काम करती हूँ, साथ ही में स्कूल्स के अंदर भी मैनेजिंग कमेटी के अंदर हूँ, तो जहाँ भी जरूरत होती है बच्चों की फीस वगैरह की. जैसे कि आप जैसा ये साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट जो काम करता है वो सारे काम हम लोग भी करते हैं, क्योंकि महिला जब घर से निकलती है तो निश्चित रूप से ये मान के चलिए कोई ना कोई उद्देश्य लेकर ही वो घर से बाहर निकलती है. या तो उसे समाज के लिए करना होता है, या देश के लिए कुछ करना होता है, या अपने परिवार के लिए कुछ करना होता है, तभी घर से बाहर निकलती है महिला, और एक उद्देश्य उसका बहुत अच्छा होता है. पैसे मैं भी इसी तरह से निकली और जहाँ भी जरूरत पड़ी वहां मैंने पूरी तरह से अपने आप को समर्पित किया उसी संस्था के लिए. इसमें मेन संस्थान पुलकमंची परिवार है, इसके सौजन्य से हम हर साल 11 मई को बहुत जितना भी कम से कम करोड़ों गेहूँ दान में दिए जाते हैं, बोरियां जितने भी जरूरतमंद होती है उनको भी देते हैं, साथ ही जो करते हैं स्कूल में फीस वगैरह का ये सारे प्रोग्राम भी हम करते हैं. अभी हमारा एक प्रोग्राम चल रहा है पुलक छाया करके, उसके अंदर वृक्षारोपण का कार्यक्रम कर रहे हैं. लेकिन ये जो साई चैरिटेबल ट्रस्ट है उसको मैं बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुभकामना देना चाहती हूँ कि इतना अच्छा काम करते हुए उन्होंने ये काम भी अपने हाथ में लिया और विभिन्न समाज के विभिन्न जो जिन्होंने अपने देश के लिए समाज के लिए कोई कार्य किया है उन सभी का सम्मान का कार्यक्रम यहाँ रखा है. और मैं बता दूँ क्योंकि मैं भी एक एंकर हूँ और केशव नवनीत प्रोग्राम से जितने भी इस तरह से प्रोग्राम होते हैं वो संस्था भी इस तरह के प्रोग्राम कराती है, गुरुबंधु सम्मान समारोह, जैन बंधु सम्मान समारोह, तो सभी को होस्ट मैंने किया है. तो आज आपको होस्ट करते हुए देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आज कोई मेरे लिए बोल रहा है यहाँ पर. थैंक यू. सो और मैं तो बस ये शुभ क्योंकि समय की कमी भी अभी हमारे बहुत सारे लोगों का सम्मान होना बाकी है, तो SNPC के लिए मैं यही कहना चाहूंगी कि जिस पथ पर कदम बढ़ाओ तुम, हर शूल फूल बन विकसित हो, हर लक्ष्य तुम्हारे जीवन का शुचि यश सौरभ से पुलकित हो. आपका लक्ष्य पूरा हो और आप इस लक्ष्य में बिल्कुल सफल हो, ऐसी मेरी शुभकामनाएं. बहुत बहुत धन्यवाद. जय जी. थैंक यू सो मच मैम फॉर योर गुड विशेस. थैंक यू सो मच. नाउ इन दिस चेन आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस अ पर्सन. एक्चुअली देयर इज नो नीड टू इंट्रोड्यूस मिस्टर गुलाब कोठारी जी. बहुत ही गणमान्य व्यक्ति हैं हमारे समाज के, बट एज अ फॉर्मेलिटी आई थिंक कि वी शुड इंट्रोड्यूस हियर मिस्टर गुलाब कोठारी जी. ही इज एन इंडियन ऑथर एंड एडिटर इन चीफ ऑफ राजस्थान पत्रिका. वी ऑल नो ही इज नोन फॉर हिज कॉन्ट्रीब्यूशन टू वैदिक स्टडीज एंड वॉज कन्फर्ड विद द मूर्ति देवी अवार्ड इन 2011 फॉर हिज बुक मैं ही राधा मैं ही कृष्णा. Kothari sir received his D.Litt in philosophy from Intercultural Open University in 2002. In March 2004, sir was nominated as the newly set up Pandit Madhusudan Ojha Chair at the University of Rajasthan to promote research on Vedas by IOU. In August 2014, Mr. Kothari ji was awarded PhD in administration from University of Central University of UCN and UA. If we talk about awards sir got, there is a list of awards here, but some prominent awards that was Murti Devi Award in 2011, Bharatendu Harishchand Award in 2000, Government of India's National Unity Award 1993, Raja Ram Mohan Roy Award in 2019. So
I would like to welcome on behalf of SNCT, Shri Gulab Kothari ji at this virtual platform of SNCT. Welcome, sir. And as I am informed that due to an important meeting, sir is busy today. That's why he is not here with us in this meeting. But उनका आशीर्वाद और उनके उनका किया गया कार्य हमेशा ही हमारे साथ है. तो हम यहीं से इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म से SNCT के बिहाफ पर सर को धन्यवाद देना चाहेंगे उनके किए गए समाज सुधार के कार्यों के लिए और अपना बहुत बहुत मन से उनके लिए ऑनर रेस्पेक्ट विश टू एक्सप्रेस फ्रॉम दिस वर्चुअल प्लेटफॉर्म ऑफ SNCT. थैंक यू सो मच सर टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम. थैंक यू सो मच. So now, without taking so much time, I would like to introduce Mr. Kamal Babu Jain ji. Mr. Kamal Babu Jain jo ki vartman mein श्री भारतवर्षीय दिगंबर जैन महासभा राजस्थान के अध्यक्ष पद पर कार्यरत है. वेलकम सर. वेलकम. नमस्कार सर. वेलकम सर इन टुडे. हाँ नमस्कार. नमस्ते सर. जी वर्तमान में सर भारतवर्षीय दिगंबर जैन महासभा राजस्थान के अध्यक्ष पद पर हैं और साथ ही साथ अध्यक्ष हैं श्री पार्श्वनाथ सेवा समिति जयपुर के एंड तीर्थ संरक्षणी महासभा राजस्थान में परामर्शक के पद पर सर अभी कार्यरत हैं. शुद्ध संवर्धनी महासभा राजस्थान में भी वो अपने अपनी सलाह से उनका मार्गदर्शन कर रहे हैं. भारतवर्षीय दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी राजस्थान अंचल के महामंत्री हैं सर अभी और साथ ही साथ राजस्थान जैन सभा के अध्यक्ष हैं जहां पर पूर्व में वो महामंत्री और वरिष्ठ उपाध्यक्ष पद पर भी रहे हैं. अखिल भारतीय वैश्य महासम्मेलन राजस्थान के पूर्व संयुक्त महामंत्री और वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे हैं. नागरिक सुरक्षा के लिए डिप्टी डिविजनल वार्डन के रूप में सर कार्य कर रहे हैं और भारतीय रेडक्रॉस जयपुर संस्था के वो लाइफ टाइम मेंबर हैं. इससे पहले भी सर अपने टेन्योर में सर इज अ वेरी एक्सपीरियंस पर्सनालिटी एंड वी सर वी अप्रिशिएट योर हार्ड वर्क एंड वी अप्रिशिएट योर सेल्फलेस वर्क फॉर द वेलफेयर ऑफ द सोसाइटी. पूर्व में भी सर राजस्थान विश्वविद्यालय छात्र संघ के कार्यकारिणी सदस्य रह चुके हैं. अपराध शास्त्र विधि विश्वविद्यालय के महामंत्री पद पर जयपुर मानसिंह जूनियर चैम्बर के अध्यक्ष पद पर उन्होंने कार्य किया 1983 में. भारतीय जूनियर चैम्बर के राज्य उपाध्यक्ष, भारतीय जैन परिषद के महामंत्री, दिगंबर जैन मंदिर जयपुर के महामंत्री पद पर सर रह चुके हैं. तो देयर इज अ ग्रेट लिस्ट ऑफ सर टेन्योर कि सर ने इतने सारे पदों पर रहकर अनगिनत ऐसे कार्य किए हैं जिन्होंने समाज के उत्थान में बहुत गहरा योगदान दिया है. वेलकम सर. नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू टू एड्रेस आवर ऑडियंस प्लीज सर. थैंक यू. साईनाथ ट्रस्ट के प्रमुख स्तंभ आदरणीय श्री आलोक जी गुप्ता, गिरीश जी अंगेरिया, डॉक्टर अनुपम जी, प्रतीक जी लुहाड़िया एवं सभी पदाधिकारीगण, आपने 2008 में अपनी स्थापना कर जिस तरह से सामाजिक कार्यों को गति प्रदान की उससे अन्य लोगों ने भी प्रेरणा प्राप्त की, चाहे वो निर्धनों की सहायता हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में सहायता हो, चाहे दिव्यांगों की सहायता हो या बालाश्रम में सहायता हो. और साथ ही कोरोना काल में भी आपने अपनी अपूर्णीय सेवाएं देके इस बात की छाप छोड़ी कि आपकी सामाजिक कार्यों में हमेशा साईनाथ ट्रस्ट किए का गौरव बढ़ाकर इसे आगे बढ़ा रहे हैं.
मुझे ये कहते हुए भी हर्ष है कि साईनाथ ट्रस्ट में हमने तो कोई कार्य आपके लिए किया नहीं, न जुड़े हुए हैं, किंतु फिर भी आपने सर्वधर्म संभाव को ध्यान में रखते हुए और सभी समाजों को जो संस्थाओं के माध्यम से अपनी सेवाएं दे रहे हैं उनको आपने अपने साथ लेकर और उन्हें सम्मानित करने का आज जो एक स्तुत्य प्रयास किया है उसकी मैं भूरी भूरी प्रशंसा करता हूं। दूसरा, जयपुर में ज्यादातर संस्थाएं, चाहे मैं हूं तो मैं जैन समाज की संस्थाओं से भी जुड़ा हुआ हूं, अन्य से भी जुड़ा हुआ हूं, किंतु आपने अपनी संस्था को एक इतना विराट रूप दे रखा है कि जो समाज सेवा से जुड़े हुए अगर अलग अलग धर्म के लोग भी हैं तो इसमें जुड़कर अपना कार्य कर सकती है, और उसी के अनुरूप आपने इस बात को ध्यान में रखते हुए, जैसे पिछली बार मुझे मालूम पड़ा कि आपने अग्रवाल समाज के प्लेटफॉर्म पर वहां पर यह सम्मान समारोह का आयोजन किया था, और इस वर्ष भी आपने इस कार्यक्रम को जैन धर्म की ओर मोड़ा। डॉक्टर अनुपम जी, प्रतीक जी लोहाड़िया को तो मैं जानता हूं क्योंकि हमारे समाज से जुड़े हुए हैं, लेकिन मालूम पड़ा कि आलोक जी गुप्ता, जिन्होंने 2008 से इसको पुष्पित किया, आज वो पल्लवित और प्रस्फुटित हो रही है, इसलिए मैं आज इस अवसर पर आपके सभी पदाधिकारियों को, इसमें रहे स्तंभ कार्यकर्ताओं को, उनको बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद प्रेषित करता हूं। इसी क्रम में मुझे एक बात और समझ में आ रही है कि 50 वर्ष के मेरे सामाजिक और धार्मिक जीवन में मैंने कम से कम 40 से ज्यादा संस्थाओं का मैंने कार्यभार देखा, जिसमें मैं बड़े पदों पर भी रहा और सामान्य कार्यकर्ताओं के रूप में भी रहा। मैंने 2019 तक राजस्थान जैन सभा का कार्य भी किया, इस समय मैं हमारा राजस्थान जैन सभा का आगे चुनाव होने वाला है। धर्म संरक्षणी महासभा में मैंने तो कार्य किया ही, लेकिन मेरी ये उपलब्धि भी रही, ये भी उपलब्धि रही कि मैंने धार्मिक कार्यों में जुड़कर धर्म गुरुओं का भी काफी आशीर्वाद प्राप्त किया और समाज ने मुझे समय समय पर बहुत सम्मानित भी किया। मेरे पास इस परिचय के लिए जब श्री तरुण जी काला के माध्यम से मैं वहां आपके पास पहुंचा, डॉक्टर अनुपम जी ने और इनसे मैंने अनुरोध किया, तो मैंने यही कहा कि मैंने हमने आपके लिए तो कुछ किया नहीं, हमारा सम्मान किस तरह का, लेकिन आपने जब सारी बात बताई तो हमने और इन समाज के महानुभाव में मेरा भी आपने इस ओर चयन किया, उसके लिए मैं व्यक्तिगत रूप से मेरे परिवार की ओर से आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। एवं जगत नियंता ईश्वर से कामना करता हूं कि आप उत्तरोत्तर समाज सेवा के कार्यों में अग्रणी रहते हुए अपनी भूमिका, अपना स्थान और अपना गौरव बनाए रखें। आपने इस कार्यक्रम का आज सफलतम यहाँ पर आयोजन किया और हम सब लोगों को जोड़कर हमारा मान और सम्मान और गौरव बढ़ाया, इससे हम अभिभूत हैं, इससे हम अपने आप को ये मानते हैं कि समाज आज भी हमें जोड़ने के लिए आतुर रहता है, और आपने ये सारे बात देखकर हमें जोड़ा, हमें सम्मान प्रदर्शित किया, हमें सम्मान प्रदान किया। कहने को बहुत कुछ है, समय की सीमाएं हैं, इसलिए आपने मुझे बोलने का अवसर दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार, आपको बहुत बहुत इस बात के लिए मेरी ओर से शुभकामनाएं कि आप उत्तरोत्तर इन्हीं कार्यक्रम में हमेशा जुड़ते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस वर्ड्स। एंड एज आई नो, एन आइडियल पर्सन इज वन हु नोज द वे, गोज द वे एंड शोज द वे, एंड यू आर द वन हु आर शोइंग द राइट वे टू अस। आप सबका साथ होना ही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप सभी हमें रास्ता दिखा रहे हैं और एसएनसीटी को आगे बढ़ने में आप बहुत बहुत सहयोग कर रहे हैं। दैट्स व्हाई सर यू आर हियर इन दिस प्रोग्राम, दैट इज लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, सो इट इज ऑनर फॉर अस सर। थैंक यू सो मच टू बी हियर विद अस। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस श्री के एस दुग्गड़ जी। Sir is a CA from 1968 batch and he is a member of Lion Club from last 50 years. Sir is associated actively with many professional, business, social, religious and charitable and service organizations. Yes, he is associated with many professional,
business and charitable and service organizations also. And sir is a member of a family which is highly active in this field, social service field. Welcome, sir. Welcome, sir. And thank you so much to be here with us. I feel जितने भी यहाँ पर व्यक्ति हमारे साथ उपस्थित हैं, जो भी गणमान्य लोग जो आज के अवार्डीज हैं, उनको शायद किसी भी इंट्रोडक्शन की आवश्यकता नहीं है. उनके कार्य ही हैं जो अपने आप उनका परिचय देते हैं हम सभी को. पूछिए मैम, दुग्गड़ साहब शायद हैं नहीं मीटिंग में. ओके ओके, इट्स ओके सर. सो जैसे ही दुग्गड़ सर हमें ज्वाइन करेंगे, जिनका नाम लें वो अपना माइक अनम्यूट करें सिर्फ, और वीडियो भी ऑन कर लें. जी ओके ओके सर. सो नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस श्री महेंद्र कुमार जैन. श्री महेंद्र कुमार जैन पाटनी जी. महेंद्र कुमार जैन, नमस्ते सर. नमस्ते सर, वेलकम हियर. सभी को मेरा जय जिनेंद्र. श्री आलोक जी गुप्ता साहब, अनुपम जी जैन साहब, प्रदीप लुहारिया जी और उचित गोयल और समस्त साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के पदाधिकारीगण, सभी को मेरा सादर जय जिनेंद्र नमस्कार. आज साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा जैन समाज के विशिष्ट व्यक्तियों का सम्मान करने का, लाइफ टाइम सम्मान करने का यह आयोजन रखा, इसके लिए तो मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ. वास्तव में यह एक ऐसा कार्य है जिससे अन्य लोगों को भी प्रेरणा मिलेगी और दूसरे जो इस प्रकार के लोग जिनका सम्मान किया जा रहा है उनके अचीवमेंट को देख करके अन्य लोगों को प्रेरणा मिलेगी. मैं इसके लिए साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के पदाधिकारियों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. मैंने अपना जीवन का लक्ष्य बनाया था कि मैं जैन समाज का ही नहीं प्राणी मात्र के सेवा के लिए भी मैं अपना कार्य करता रहूं, और वास्तव में मैं इसके लिए बराबर प्रयत्नशील रहा और बराबर में इसके लिए सफल भी रहा. मैं बताना चाहूंगा कि रक्तदान शिविर हम करीब करीब 25 साल से रक्तदान शिविर का आयोजन करते हैं, जिसके अंदर कि हम जैनियों को रक्त नहीं दिया जाता बल्कि अजैन जो भी जिसको जरूरत हो दिया जाता है. ऐसे हमने कृत्रिम पैरों की राशि हर साल एकत्रित करके भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति को प्रदान करते हैं और उसके माध्यम से वो जो भी जरूरतमंद है उनको दिया जाता है. हम महावीर जी क्षेत्र जिसका मैं माननीय मंत्री हूँ, वहां से भी हमने शिविर महावीर जयंती के अवसर पर रक्तदान इसका शिविर का आयोजन करते हैं, कृत्रिम पैरों का शिविर का, और हमने सवाईमाधोपुर करौली जिले को गोद भी ले रखा है जिससे कि वहां के जो भी कोई जिसके कृत्रिम पैर की आवश्यकता है वो यहाँ आकर के और जयपुर में आकर लगवा सकता है. हमने पक्षियों के लिए भी हमने राजस्थान जनमंच के माध्यम से पक्षियों के लिए भी हमने इलाज का कार्यक्रम हाथ में ले रखा है और पूरे वर्ष तक जो भी पक्षी घायल हो जाता है उनका हम इलाज करते हैं. और ये जो मालवीय नगर के अंदर अकादमी है उसके अंदर उसमें हम इलाज करते हैं. इसी प्रकार से हमने बहुत सारा भी खोल रखी है. हमने टाइल साइकिल, कैलिपर्स, सिलाई मशीनें जरूरतमंदों को बांटते हैं, उसमें भी कोई जाति का नहीं है, विशेष तौर से उसमें जैनेतर समाज के लोग ही आते हैं. बापू नगर में हमने जन्माष्टमी कार्यक्रम जिसका मैं वर्षों तक बापू नगर का मंत्री रहा हूँ, वर्षों तक बच्चों को प्रोत्साहन करने के लिए जन्माष्टमी का कार्यक्रम बनाए और उनसे कई बच्चे एक ऐसे आज भी पूरे राजस्थान के अंदर उनका सामाजिक क्षेत्र में संगीत के क्षेत्र में नाम हो गया. हम जैन अध्ययनों को भी छात्रवृत्ति प्रदान भी करते हैं. इसके अलावा हमने ये जो कोरोना काल के अंदर हमने जनता से जैन समाज के लोगों से 26 लाख रुपए एकत्रित करके और जरूरतमंद को राशन बांटा जो 7-7 दिन के लिए कच्चा राशन था, तो 26 लाख रुपए हमने प्रदान किया. इसी प्रकार से मैं दिगंबर दयाचिव से महावीर जी का वर्ष 91 से मेंबर हूँ और हमने वहां पर औषधालय प्रसिद्धि गृह
और प्राकृतिक चिकित्सालय ये चला करके खास तौर से हमारे जैनिज्म समाज के लोगों को लाभान्वित का कार्य करते हैं, जिसमें मेरा बहुत बड़ा रोल है। हमने कई कैंसर डिटेक्शन सेंटर कैंप भी चलाए, चिकित्सा शिविर भी चलाया, हमने एलोपैथिक आयुर्वेदिक होम्योपैथिक एक्यूप्रेशर के ये कैंप भी लगाए। इस प्रकार से हमने काफी समाज के लिए कार्य करने की कोशिश की है। उसमें हम सिर्फ हम जैन समाज के लिए तो जो कुछ काम किया वो अलग बात है, बाकी जैनतर समाज के लिए भी यानी बिना किसी भेदभाव के प्राणी मात्र के लिए हमने कोशिश की है। और ये मैं ये समझता हूँ कि ये मेरे जीवन का लक्ष्य है और मैं जब तक रहूंगा मेरे जीवन में ये करता रहूंगा। और आपने ये आज कार्यक्रम रखा, इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ। जय जी। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस वर्ड्स। और जैसा मैंने कहा कि हमारे साथ उपस्थित जितने भी गणमान्य लोग हैं, उन्होंने सभी ने अपने क्षेत्र में बहुत सारे ऐसे कार्य किए हैं जो समाज सुधार में अपना योगदान दे रहे हैं वो लोग निरंतर। और सर ने भी बहुत सारे ऐसी संस्थाओं से जुड़कर अपना सहयोग दिया है समाज सुधार में। जैसा सर ने अभी बताया कि सर मानद मंत्री रह चुके हैं दिगंबर जैन अतिशय क्षेत्र श्री महावीर जी में, श्री नेमिनाथ जी बिल्कुल सर प्रेजेंट में भी सर, उपनिदेशक हैं उद्योग विभाग राजस्थान पद से सेवानिवृत्त हुए सर, और दिगंबर जैन अतिशय क्षेत्र श्री महावीर जी में मानद मंत्री, वरिष्ठ कार्याध्यक्ष दिगंबर जैन महासमिति में, परामर्शक अंतर्राष्ट्रीय दिगंबर जैन सोशल ग्रुप फेडरेशन, अध्यक्ष दिगंबर जैन समाज बापूनगर संभाग, अध्यक्ष पद पर है श्री दिगंबर जैन मंदिर महासंघ राजस्थान, और साथ ही साथ ट्रस्टी दिगंबर जैन नसिया दीवान उदयलाल जी, परम संरक्षक के पद पर रहकर कार्य किया है श्री पार्श्वनाथ दिगंबर जैन चैत्यालय बापूनगर, 15 वर्ष तक राजस्थान जैन सभा के अध्यक्ष रहे हैं और बापूनगर विकास समिति के पूर्व मंत्री रहे हैं सर, पूर्व अध्यक्ष राजस्थान जनमंच एवं वर्तमान में मुख्य संरक्षक है राजस्थान जनमंच जयपुर के, संरक्षक दिगंबर जैन एकता मंच के, और उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जिनसे जुड़कर सर ने लगातार समाज सुधार में अपना योगदान दिया है। और बहुत सी ऐसी जैन व हिंदू तीर्थों की ऐसी यात्राएं की हैं और बहुत विदेश यात्राएं कर चुके हैं सर अपने धर्म के उत्थान के लिए, प्रचार प्रसार के लिए। धन्यवाद सर, आपने यहाँ हमारा इनविटेशन स्वीकार किया, आप यहाँ आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपको धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर नरेंद्र मोहन जैन जी। डॉक्टर नरेंद्र मोहन जैन जी हु इज वर्किंग कंटिन्यूअसली फॉर द बेटरमेंट ऑफ आवर सोसाइटी, ही हैज वर्कड ऑन स्पिरिचुअलिटी इन मेडिसिन एंड डिलीवर्ड टॉक्स इन मेनी लोकल एंड नेशनल जैन कॉन्फ्रेंसेस। वेलकम सर, वेलकम इन टुडेज प्रोग्राम। थैंक यू सो मच सर टू बी हियर विद अस। सर इज द फाउंडर जी। या प्लीज कंटिन्यू सर। इज द फाउंडर सेक्रेटरी ऑफ ऑल इंडिया जैन डॉक्टर्स फोरम जयपुर एंड वर्किंग विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ मूविंग साइंटिफिक बेसिस ऑफ जैनिज्म। ही हैज पार्टिसिपेटेड इन डायबिटीज एंड हाइपरटेंशन डिटेक्शन कैंपेन अमंग जैन सोसाइटी एंड हैज कंडक्टेड बाई वीकली कैंपस इन जैन टेम्पल्स ऑफ डिफरेंट एरियाज इन जयपुर फॉर कंसेक्यूटिव 2 years। एंड वी फील privileged to note you here that more than 10,000 Jains were investigated and guiding during these camps. Sir had been organizing committee member of many state and national Jain doctors forum conferences and has participated in many health checkup camps at various places. And sir has conducted multiple symposia and organized Shanka Samadhan for Jaipur Jain Samaj, Jain Vrat, Upvas, Astha aur Tapasya, Ek Samvad aur Priyas. Sir has edited and published books and distributed in the society. He has created multiple Jain doctors directories for year 1999, 2003 and 2016 with an objective of uniting Jain doctors of Jaipur and Rajasthan state. Welcome sir, welcome here. And now I would like to request
रिक्वेस्ट यू टू एड्रेस आवर ऑडियंस प्लीज सर। मैं सर के लिए बताना चाहूंगा कि सर जो है जितना भी उनको प्रणाम किया जाए उतना कम है। आप एक तरीके से गरीबों के मसीहा हैं। आपके पास कोई भी पेशेंट अगर आप आता है और उसके पास अगर इलाज का भी कोई पैसा नहीं होता है, तो आप उनका फ्री में इलाज कराते हैं, फ्री में उनके टेस्ट कराते हैं। सर हेड्स ऑफ टू यू। थैंक यू सर, प्लीज कंटिन्यू। थैंक यू, थैंक यू सो मच। नमस्ते, जय जिनेन टू ऑल। आई एम रियली थैंकफुल टू SNCET टीम फॉर मेकिंग मी पार्ट ऑफ दिस मीटिंग एंड फील प्राउड, दो आई हैव नॉट डन एडिक्वेटली सुटेबल वर्क फॉर दिस अवार्ड। कुछ प्रयत्न जरूर मैंने किए हैं, हो सकता है समाज को उससे कितना फायदा हुआ या ना हुआ यह मैं नहीं कह सकता। द वेरी फर्स्ट थिंग एज यू हैड ऑलरेडी मैंशनड इज अबाउट द स्पिरिचुअलिटी इन मेडिसिन। हमने कोशिश की है कि आध्यात्म को या धर्म को हम इलाज में कैसे हम उसमें उसका उपयोग कर सकते हैं, और उसके बहुत फायदे भी हुए हैं। तो ये एक कोशिश की है हमने कि हम अपनी मेडिकल हिस्ट्री में जो पेशेंट की हिस्ट्री लेते हैं उसमें हम स्पिरिचुअलिटी को कहाँ इंक्लूड कर सकते हैं, कहाँ उससे हम उसका बेनिफिट ले सकते हैं। इसके अलावा जो सेकंड हमने कोशिश की थी दैट वाज अबाउट द फास्टिंग। सभी धर्म के लोग उपवास करते हैं मगर अपनी मन मर्जी से उपवास करते हैं, बिना सोचे समझे भी कर लेते हैं। वो बीमार हैं या ठीक हैं और फिर भी उपवास 2 दिन 5 दिन 10 दिन कर लेते हैं, कई बार वो लोग बीमार हो जाते हैं। तो उपवास का जो फायदा नहीं हो रहा, तो हमने कोशिश की अलग अलग बीमारियों में कैसे कैसे उपवास किए जा सकते हैं, और ये हमारा 2012 से 2016 तक लगातार ये प्रयास चलता रहा। एक छोटी बुकलेट हमने जैसे अभी बताया पब्लिश की, एंड आई एम प्राउड टू से कि 2016 में ऑटोफेगी पर 2 जापानी साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज मिला, और वो भी फास्ट को लेकर के हुआ, जो हम लोग पहले से भी 4 साल से करते आ रहे थे। तो आई एम लकी टू अनाउंस दैट। बट अभी हम जो सोच रहे हैं कि भविष्य में हम कोशिश करें कि नॉइज इन जैन टेम्पल्स, शोर बहुत होता है हर मंदिर में, तो जो लोग वहाँ आराधना करने गए हैं उनको भी परेशानियाँ हो रही, उसको हम किस तरह हैं कम किया जा सके या उसको कम कर सकते हैं, ये हमारा आगे के लिए फ्यूचर के लिए प्लान है। इस सब के लिए मैं SNCET के जामवंतों को, क्योंकि जामवंत ने हनुमान को बताया था कि आप में बहुत पावर है, सभी जामवंतों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। वो आगे आ रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि आप कितने शक्तिशाली हैं, आप क्या कर सकते हैं, सबको प्रेरणा दे रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हो सकता है इस अवार्ड के लायक नहीं हूं, फिर भी मैंने कोशिश जरूर की है। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। और आपके आपकी बातों को सुनकर, आपके एड्रेस को सुनकर मैं ये कहना चाहूंगी, परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। Now I would like to introduce Shri P.C. Chhabra ji. Shri P.C. Chhabra ji, Mr. Prem Chand Chhabra ji, who is working as a member of various Jain institutions, Digambar Jain Mahasamiti, Shiromani Sangrakshak, Atishay Kshetra Sankaya Tong, प्रेम संरक्षक अतिशय क्षेत्र निमोला, उसके परम संरक्षक के रूप में कार्य कर रहे हैं। दिगंबर जैन सोशल ग्रुप प्रेसिडेंट हैं उसके, दिगंबर जैन सोशल ग्रुप के सर। सिद्ध क्षेत्र मथुरा 84 ट्रस्ट एंड वाइटीन टेंपल ट्रस्ट एंड ट्रस्टी शर्मन ज्ञान भारती सर इज द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ BJS राजस्थान, नॉर्थ जोन चेयरमैन जैन इंजीनियर सोसाइटी इंटरनेशनल फाउंडेशन, एग्जीक्यूटिव मेंबर ऑफ अतिशय क्षेत्र वाड़ा पदमपुरा, एंड सर हैज वर्कड एज चीफ इंजीनियर फॉर सिविल वर्क्स इन श्री महावीर जी। सर इज ऑल्सो द टेक्निकल एडवाइजर टू TMU एंड SJ पब्लिक स्कूल एंड हेल्प इन जहाजपुर टेम्पल, एंड शी वॉज ही वॉज द मेंबर ऑफ द टीम ऑफ related to the civil work of Tijara temple. So there are so many works done by
मिस्टर प्रेमचंद छापड़ा जी, जिसको यहाँ पर एक बार में कहना दैट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी बिकॉज देयर आर सो मेनी वर्क्स रिलेटेड टू द सोसाइटी एंड द सिविल वर्क्स, बीइंग एन इंजीनियर सर के टेन्योर में सर ने बहुत ऐसा काम किया है जिसको यहाँ एक बार में पॉइंट आउट करना दैट इज नॉट पॉसिबल, सॉरी फॉर दैट सर, कि हम आपके द्वारा काम इतने ज्यादा किए गए हैं कि उनको एक साथ यहाँ पर कहना वो हमारे लिए मुश्किल है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि आप लोगों को तो किसी परिचय की आवश्यकता ही नहीं है, आप लोगों का तो काम ही इतना है कि वो सारे समाज में आपका नाम बता रहा है। आई वुड लाइक टू इन्वाइट सर टू एड्रेस आवर ऑडियंस, प्लीज सर। थैंक यू वेरी मच मैडम, आपने जो कहा वो बहुत ज्यादा कह दिया, लेकिन फिर भी मैंने अपनी कोशिश करता हूँ। सर बहुत कुछ रह गया एक्चुअली। मैं सबसे पहले तो डॉक्टर अनुपम जी और ये जो आयोजक है आलोक जी गुप्ता साहब, नितिन कुमार जी वगैरिया साहब और प्रतीक जी लोहाड़िया जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने जो है हमकारा नाम यहाँ रखा। वैसे मैंने एस एन सिटी के लिए जैसा कि बताया कोई कार्य नहीं किया, लेकिन जैसा कि जानकारी मिली है साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट लगातार अपने उन्हीं कार्य को करती है जो धार्मिक कार्य है तथा सोशल वर्क है, सामाजिक कार्य है। मैं भी मेरे जीवन में शुरू से ही जब से मैं मैट्रिक में रहा जब से और अब तक मैं इन्हीं कार्यों में लगा रहा और समाज के लिए जब भी जरूरत हुई मैंने अपना योगदान देने की कोशिश की है। मैडम और सभी सदस्यों, सभी मेरे अतिथि गणों, मेरा निवेदन है कि कहने के लिए बहुत है लेकिन चूंकि समय की कमी है मैं इतना सा बताना चाहूंगा कि मैं सभी टेक्निकल इंस्टीट्यूशन से जुड़ा हुआ हूँ। मैं राजस्थान इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स इंडिया का एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ राजस्थान का, और मैंने बहुत बड़े बड़े कार्य किए हैं, जयपुर में भी बहुत किए हैं, 6 तो मैंने फ्लाईओवर बनाए हैं जो कि यहाँ जयपुर के अंदर काम कर रहे हैं अभी भी। मैं एक नई रोड को 4 लेनिंग किया है जो कि जयपुर एक दिल्ली जयपुर दिल्ली रोड है, ये पहले कनेक्टेड नहीं थी, इसको डायरेक्टली कनेक्ट किया है। और सबसे बड़ा राजस्थान का एक एसटीपी मैंने बनाया, सबसे पहला एसटीपी और सबसे बड़ा एसटीपी जिसमें कि 70% ऑफ द सॉइल इज बीइंग ट्रीटेड। तो ऐसे करने को बहुत काम है, चूंकि सिविल वर्क था, सिविल इंजीनियर था, इसलिए काम तो बहुत किया है। महावीर जी में भी एनके सिटी साहब के साथ बहुत काम किया है, पदमपुरा के अंदर अभी मुझे लगाया है चूंकि वो 4 लेनिंग जो आप देख रहे हो सीमेंट कॉन्क्रीट की वो मेरे टर्नियर में हुई है, धर्मशाला भी बन रही है और काफी काम है जो कि तिजारा के लिए इसलिए हुआ कि मैं वहाँ एक्सियन था पीडब्ल्यूडी अलवर और तिजारा मेरे पास आता था तो उसके सारी ड्राइंग्स बनाकर भी मैंने उनको दी है। मैं इतना कहना चाहूंगा कि काम करने का बहुत है और आपने जो यह मुझे सम्मानित करने की किया है ये मुझे और प्रेरणा दी है कि मैं अब और ताकत से और मजबूती से समाज का ही नहीं सारी ह्यूमैनिटी का काम करूं और मेरा जीवन इसी में लगा रहे, यही मेरी कामना है। मैं ये अनुरोध करूंगा सभी से कि कहीं भी सिविल इंजीनियरिंग का कार्य हो तो मैं निस्वार्थ निशुल्क, चाहे धर्मशाला हो, चाहे स्कूल हो, चाहे कॉलेज हो या मंदिर हो, मैं उसके लिए तत्पर हूँ और हमेशा रहूंगा जब तक कि मैं काम कर सकता हूँ। तो इन्हीं शब्दों से मैं एक बार और बताना चाहूंगा सबसे बड़ी बात जो कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो आप देख रहे हैं यमुना एक्सप्रेस वे जो ग्रेटर नोएडा टू आगरा है, जो कि इंडिया की फर्स्ट रोड है जो पूरी रोड कॉन्क्रीट है, ये मेरे ही द्वारा बनाई गई है, मैं ही उसका इंचार्ज था। और ऐसा ही Formula 1 जो कि वर्ल्ड में केवल 8 है उनमें से एक Formula 1 केवल एक इंडिया में है, वो भी मैं उसमें भी मेरा योगदान रहा है। इसीलिए मैं कोविड का एक सबसे बड़ा बात बताना चाहूंगा कि हमारे यहाँ जब भी ये भादवा चल रहा था और हमारे समाज चाहे शतोबर हो चाहे दिगंबर हो, उस समय एक बहुत समस्या थी कि किस तरह से हम कोविड में रह करके कोविड का इलाज करवाएं, हमारे धर्म को भी संभाले। तो कुछ लोगों ने मुझसे प्रोत्साहित किया, ये काम बहुत ही भारी था, लेकिन भगवान की कृपा बाबा पदमपुरा बाड़ा के वाले की कि हम उस संस्था को उस जगह ले गए जहाँ की खाने की व्यवस्थाएं नहीं थी। हमने 100 रुपए एक्स्ट्रा खाने का दे करके उस हॉस्पिटल के अंदर ये व्यवस्था करी कि जैन खाना मिले और जैन के टाइम पर मिले और जब वो खाना है जब ही मिले, एक कार्ड और ये सब व्यवस्था हमने की। अभी 200 जो मरीज हैं वो ठीक होके चले गए हैं और 52 के करीब मरीज हमेशा हमारे हॉस्पिटल्स में भर्ती रहे हैं। अभी हमने इसको एक्सटेंड करके ये कर दिया है कि राजस्थान के जो 6 जिले 8 जो हेडक्वार्टर्स हैं उनके अंदर अगर कोई भी व्यक्ति अगर कोविड से बीमार है,
और वो हमसे कोई आर्थिक सहायता लेना चाहता है तो हम उसको 10,000 रुपए की सहायता इमीडिएटली देते हैं। और यहाँ ये भी कहना चाहेंगे कि कुछ लोगों का पूरा इलाज हमने कराने की कोशिश की है, जिसमें कि खर्चा जो हुआ है वो आप ही लोगों से लिया गया है, आप ही लोगों का पैसा है, डोनेशन से प्राप्त हुआ है और उसी डोनेशन से ये कार्य अभी भी चल रहा है और उम्मीद है कि हम इसको आगे बढ़ाएंगे। इन्हीं शब्दों से मैं अपना वचन वाणी को विराम देता हूं, लेकिन ये जरूर कहना चाहूंगा कि आपने जो ये किया उसका हमें प्रेरणा मिली है और हमारे को उत्साहित हुए हैं। और डॉक्टर अनुपम ने जो बार बार हमको ये प्रेरणा दी, हमेशा ये कही कि ये जो कार्य कर रहे हैं हम उसी कार्य को हम आगे भी बढ़ाने की कोशिश करेंगे और अगर एसएल सिटी को कोई हमारी सेवाओं की आवश्यकता होगी तो हम निश्चित रूप से देंगे। इन्हीं से मैं अपना विराम देता हूं अपनी वाणी को। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेंद्र। सभी का आभार जिन्होंने आयोजकों ने हमें बुलाया, याद किया। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। यू आर द ट्रू इंस्पिरेशन फॉर अस फॉर द एसएनसीटी। थैंक यू सो मच। एंड एज आई सेड एसएनसीटी इज अ नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन एंड इट एक्चुअली एसएनसीटी ऑलवेज मोटिवेट्स द टीम वर्क। हियर इज अ टीम जो एसएनसीटी के लिए लगातार काम कर रहे हैं सेल्फलेसली, जिनके कारण आज एसएनसीटी इस प्लेटफॉर्म पर है। और एसएनसीटी के ही कुछ टीम मेंबर्स जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है, आई वुड लाइक टू वेलकम मिस्टर अमजद हुसैन जी, किशन खेमानी जी, किशन खेमनानी जी, विनय गुप्ता जी एंड अशोक अग्रवाल जी फ्रॉम एसएनसीटी कोलकाता। कोलकाता ब्रांच है एसएनसीटी की, फ्रॉम देयर मिस्टर अशोक अग्रवाल जी, आई वुड लाइक टू वेलकम यू ऑल इन टुडेज प्रोग्राम। थैंक यू सो मच टू बी हियर विद अस, बिकॉज आप ही सभी लोगों के प्रयास हैं जो एसएनसीटी को आगे लेकर जा रहे हैं और साथ ही साथ समाज के लिए इतना कार्य कर रहे हैं। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर प्रभा लुहाड़िया जी। डॉक्टर प्रभा लुहाड़िया जी, वेलकम मैम, वेलकम इन एसएनसीटी प्रोग्राम। Ma'am is retired professor and unit head from Obstetrics Society and Gynecs, SMS Medical College, Jaipur. And at Rajasthan organizational positions, agar ma'am ki hum baat kare, so there is a list of positions and awards. We feel honored, ma'am, to have you here with us. Ma'am has been president. Elected as a president of 2018-19 for Rotary Club Bapu Nagar, ex-president of Jaipur Gynecology and Obstetrics Society in 2009-11, executive member of All India Jain Doctors Forum. And if I talk about the awards, ma'am has received so many awards, so many reputed awards like Rashtriya Gaurav Award from India International Friendship Society, Nari Gaurav Award by Digambar Jain Mahasamiti, राजस्थान जैन सभा से एप्रिसिएशन अवार्ड बाय राजस्थान जैन सभा, देयर इज अ लिस्ट ऑफ अवार्ड्स, एप्रिसिएशन अवार्ड फ्रॉम दिगंबर जैन महासमिति महिला प्रकोष्ठ। सो मैम देयर इज अ सॉरी फॉर दैट, हियर इज अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ योर अवार्ड्स। दिस शोज दैट यू हैव वर्कड सो मच फॉर द वेलफेयर ऑफ आवर सोसाइटी बीइंग अ डॉक्टर एज वेल एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑल्सो। Thank you, ma'am, to be here with us. And now I would like to invite you for the address. Please, ma'am. बहुत बहुत धन्यवाद। मीटिंग में उपस्थित सभी गणमान्य समाज सेविकों और सदस्यों को मेरा सादर प्रणाम एवं जय जिनेंद्र। मैं साईनाथ चैरिटेबल के पेट्रन एग्जीक्यूटिव मेंबर्स को बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ और इस सम्मान समारोह को आयोजित करने के लिए बहुत धन्यवाद। My special thanks to Dr. Anupam Jain for introducing me to this trust. He's a very dynamic personality. और जैसा कि अभी विदित हुआ है कि SNTC ने विगत 10 वर्षों में समाज के विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय कार्य करा है. Even this, during this corona period, they are doing very good work. मैं अपनी ओर से आप सभी को आश्वासन देना चाहती हूँ कि मेरी सेवाओं की जब भी जरूरत होगी मैं हमेशा तत्पर रहूंगी। मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है कि मैं विमेन हेल्थ इश्यूज पर अवेयरनेस प्रोग्राम्स देती हूँ, जैसे स्कूल्स और कॉलेजेस में एडोलेसेंट गर्ल्स की
जो हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है उन्हें लेक्चर देती हूँ, और एवरी संडे मैं विगत 10 वर्षों से महावीर नगर का जो जैन मंदिर है वहाँ पे अपनी निःशुल्क सेवाएं दे रही हूँ, और एवरी वेनसडे को आदर्श नगर में जो जैन मंदिर है वहाँ पे भी अपनी निःशुल्क सेवाएं दे रही हूँ। तो मेरी जब भी किसी मेडिकल कैंप या किसी को भी चेकअप की जरूरत हो तो मैं हमेशा तत्पर रहूंगी, और इस अवार्ड को मतलब मुझे इसके लिए चुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, एंड ऑल द बेस्ट विशेस टू दिस एसएनटीसी ट्रस्ट। थैंक यू सो मच मैम फॉर योर एप्रिसिएशन एंड फॉर योर इंस्पिरेशन, थैंक यू सो मच। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस श्री प्रमोद जैन चोरड़िया जी, फाउंडर प्रेसिडेंट ऑफ मानव मिलन जयपुर। Shri Pramod Jain, who has been working continuously for the welfare of our society. If we talk about the social work done by him, he has distributed food and groceries for among 50,000 people, clothes distribution among 10,000 people, blood donation, health checkup camps. There are so many things, food, fruits and medicine distribution to patients in government hospitals, helping poor people in medical treatment, and distribution of tricycles, sticks, fitment of artificial legs and hands of Divyang people. That is a very good work done by sir. Welcome, sir. Thank you very much. Welcome, sir. Welcome. Is Zoom सबसे पहले तो मैं साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के समस्त पदाधिकारियों को हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूं कि वे बिना किसी धार्मिक भेदभाव के इस सम्मान समारोह का आयोजन कर अपनी धर्मनिरपेक्षता का परिचय दिया है, और निश्चित रूप से ये उनके बड़पन का प्रतीक है। जो संस्थाएं बिना किसी धार्मिक भेदभाव के सामाजिक क्षेत्र के अंदर में काम करती है वो उनका कार्य अनुमोदनीय है, और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप जैसी संस्थाएं जो इस तरह के कार्य कर सामाजिक उद्देश्य के जो कार्य कर रही हैं बिना किसी धार्मिक भेदभाव के, निश्चित रूप से वो सामाजिक सेवा के क्षेत्र के अंदर में अपना जयपुर के अंदर में अग्रगणीय स्थान अवश्य बनाएगी, ये ऐसा मेरी शुभकामनाएं हैं। मैं प्रमोद चोरड़िया, फाउंडर प्रेसिडेंट मानव मिलन सेवा संस्थान का पिछले 6 साल से अपनी टीम के साथ में जयपुर के अंदर में बिना किसी धार्मिक भेदभाव के मानव सेवा के काम के अंदर में लगा हुआ हूँ, और आप सच मानिए कि आज ये जो मुझे पुरस्कार दिया जा रहा है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, इस पुरस्कार की मेरी हृदय के अंदर में किसी प्रकार की कोई कामना नहीं थी। कहते हैं ना कि जो निस्वार्थ भाव से सेवा करता है उसको उसका पुरस्कार उसी समय मिल जाता है जब आप किसी जरूरतमंद की सेवा करते हो और उसके चेहरे पर मुस्कान ला देते हो, तो वही आपका असली पुरस्कार है। कहते हैं ना परमात्मा जिसके ऊपर दया करता है उसे सेवा के क्षेत्र के अंदर में जोड़ देता है, तो इसी प्रकार किसी दिव्य क्षणों के अंदर में परमात्मा ने मेरा हाथ पकड़ करके सेवा के क्षेत्र के अंदर में किसी संत के माध्यम से जोड़ दिया, और ये सेवा लगातार 2014 से लेकर आज तक निरंतर जारी है। हम किसी एक पार्टिकुलर फील्ड के अंदर में काम नहीं करते हैं, लेकिन जहां पर भी हमारी जरूरत होती है हम वहां पहुंच जाते हैं, उस काम को अंजाम देते हैं। अब तक हम लोगों ने 50,000 लोगों के को खाना खिलाया है, ग्रोसरी डिस्ट्रीब्यूशन किया है, 10,000 लोगों को वस्त्र दान दिए हैं, हमारे रक्तदान और मेडिकल शिविर मेडिकल हेल्थ चेकअप शिविर भी बराबर लगते चलते हैं। हम स्वाइन फ्लू काढ़ा कैंप भी लगाते हैं गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के आयुष डिपार्टमेंट के साथ के मिल करके। इसमें प्रेजेंट के अंदर में हम 70 गायों की जो वृद्ध रुग्ण है उस गौशाला को चला रहे हैं, उसका मैं संरक्षक हूँ, और पब्लिक पार्टिसिपेशन के साथ में गौशाला का काम परमात्मा की दया से बहुत अच्छी तरह चल रहा है। हम रुग्ण पक्षियों की भी सेवा करते हैं, जब 14 जनवरी के घायल पक्षी पहुंचते हैं
तो हम उसको उसका कैंप लगा करके उनकी सेवा चिकित्सा करते हैं। हमारा मेन जो फोकस है वो सरकारी स्कूलों के अंदर में जो गरीब बच्चे हैं उनको हर संभव मदद पहुंचाने की है। उनको जूता, कपड़ा, मोजा, ड्रेस, जो कुछ भी वहां की उनकी रिक्वायरमेंट होती है उस अनुरूप हम सप्लाई कर उनको देते हैं। और अभी तक 10,000 बच्चों को हमने इसका बेनिफिशियरी बनाया है। इसके अलावा मानव मिलन प्रकृति का भी बड़ा ध्यान रखता है और हमने हर रेनी सीजन के अंदर में प्लांटेशन का वर्क हाथ में लिया है। इस साल भी हमने करीब 1,000 पौधे विभिन्न जगह पर लगाए हैं। इसके साथ ही साथ हम झुग्गी झोपड़ियों के अंदर में भी जाते हैं, वहां के गरीब बच्चों को गोद लेते हैं। अभी हमने एक ह्यूमन लाइफ फाउंडेशन के मार्फत गरीब बच्चों को गोद लिया हुआ है। उनके खाने पीने की व्यवस्था पिछले 2 साल से हम कर रहे हैं और लगातार हमारे उस संस्था को योगदान जा रहा है। हम विभिन्न मानसिक रोगियों के पास में पहुंचते हैं, उनकी सेवा शुश्रूषा करते हैं, उनकी आवश्यकताओं की वस्तुएं उनको ला के देते हैं। इसके साथ में हमारा फोकस वृद्धाश्रम और अनाथालयों के ऊपर भी है। हम इन वृद्धाश्रमों में और अनाथालयों में जाकर उनकी सारी जरूरत की चीजें उनको मुहैया कराते हैं और उनके साथ में अपना समय व्यतीत करके उनको एक गुड फील कराते हैं। इस तरह से मानव मिलन समाज के सभी गरीब वर्ग के ऊपर पहुंच कर करके उनकी हर संभव सहायता करने का प्रयत्न करता है। मैडम, और you, मैं आज इस मंच के मार्फत से ये आपको कह देना चाहता हूं कि सिर्फ इस सेवा सम्मान का हकदार मैं अकेला नहीं हूं। मेरे साथ में 150 लोगों की निष्ठावान कार्यकर्ताओं की टीम लगी हुई है जो इन सब कामों को अंजाम देती है। ये पुरस्कार मैं उन सभी अपने कार्यकर्ताओं और मानव मिलन के पदाधिकारियों की तरफ से ग्रहण करता हूं और आपको पुनः धन्यवाद दे देता हूं कि आप लोग इस तरह के जो आयोजन करके सामाजिक कार्यकर्ताओं का जो हौसला अफजाई करते हैं, इसके लिए आप बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। मुझे इस संस्था से जोड़ने के लिए मैं डॉक्टर अनुपम जैन का भी धन्यवाद करता हूं जिन्होंने मुझे इस संस्था से जोड़ा है। मैंने देखा है कि आपकी संस्था और हमारा मानव मिलन के एक ही उद्देश्य और एक ही तरह के हम कार्य कर रहे हैं। अगर भविष्य में कभी आपकी संस्था को हमारी संस्था की जरूरत पड़े तो हम कदम ताल मिला करके कोई अच्छा काम साथ में मिल करके कर सकते हैं और बढ़िया से बढ़िया समाज को कुछ प्रदान कर सकते हैं। पुनः आप सबका एक बार पुनः धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। आप सभी लोगों के आशीर्वाद और आप सभी लोगों की इंस्पिरेशन के कारण SNCT ये कार्य कर पा रही है। और मैं अपने सभी रेस्पेक्टेड एमिनेंट अवार्डी से ये कहना चाहूंगी उनके बारे में, जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। तो उनके इन्हीं हौसलों के कारण हमें भी हौसला मिल रहा है समाज के लिए कुछ करने का। एंड आई विश टू रिक्वेस्ट हेयर टू ऑल द अवार्डीज की प्लीज, बिकॉज ऑफ टाइम, प्लीज कीप योर एड्रेस शॉर्ट प्लीज। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस श्री राजेंद्र गोधा जी, जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र में, धार्मिक और सामाजिक सभी कार्यों के क्षेत्र में, जिनका नाम आज किसी परिचय का मोहताज नहीं है। उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं। राजस्थान पत्रिका में बतौर संवाददाता के रूप में वो कार्य कर चुके हैं। राजस्थान राज्य लघु उद्योग निगम में प्रचार सहायक के रूप में भी उन्होंने कार्य किया है। अगर हम धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र की बात करें तो उसमें भी उन्होंने 1992 में भगवान महावीर के चित्र का अनावरण करने पर जयपुर में विशाल जुलूस का आयोजन किया था। जैन मेले का आयोजन उन्होंने किया। पत्रकार कल्याण कोष समिति में राज्य सरकार द्वारा मनोनीत सदस्य रहे और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कार्य हैं समाज सुधार के क्षेत्र में जो राजेंद्र जी ने किए हैं। और उसी के लिए उन्हें राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय स्तर पर उन्हें सम्मानित किया गया, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स को मैं यहाँ बताना चाहूंगी। श्री दिगंबर जैन समाज राजस्थान की ओर से समाज रत्न,
और समाज भूषण की उपाधि से उन्हें नवाजा गया और श्री जैन सोशल ग्रुप फेडरेशन की ओर से जैन रत्न सम्मान श्री राजेंद्र जी को दिया गया. वेलकम सर, वेलकम इन SNCT एंड प्लीज नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू टू एड्रेस आवर ऑडियंस. प्लीज सर. उनका काम जैसा मैंने आपको बताया कि उन्होंने बहुत ऐसा काम किया है समाज सुधार के क्षेत्र में. ओके, तो नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस रवि कुमार जैन जी. Sir is a former professor, Department of Accountancy and Business Statistics, University of Rajasthan, who has presented many papers in international and national seminars and published more than 40 papers in international and national level conferences and seminars. And under the sir's guidance, 51 PhD scholars has worked successfully. And he is managing almost 57 books in all over Rajasthan. So I would like to invite Ravi Jain sir bhi abhi upasthit nahi hai ma'am. Okay, because of some important jitne bhi log yahan par awardees hain wo sabhi apne apne kshetra ke bahut hi famous personalities hain aur sabhi apne karyon mein itne vyast hain. Jaisa maine kaha ki social work is a selfless work, so they never thinks about their self benefit. So, वो कुछ लोग अपनी व्यस्तता के कारण हमारे साथ यहाँ नहीं जुड़ पाए हैं और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर आर के छाबड़ा जी. हेलो, सबको जय जिनेन. सर वेलकम हियर सर SNCT. सबको जय जिनेन. और सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा कि मैं राजस्थान स्वास्थ्य परिषद से वर्तमान में जुड़ा हुआ हूं, जिनका कार्य है योग के प्रचार और प्रसार का. 1974 से यह संस्थान रजिस्टर्ड संस्थान है. इसका अपना एक 3 मंजिला भवन शास्त्री नगर में स्थित है और हमारा जो संस्थान है ये योग के प्रचार और प्रसार के लिए निःशुल्क सेवाएं प्रदान करता है और उसमें मैं विगत 20 वर्षों से जुड़ा हूं. योग के प्रचार प्रसार के माध्यम से हम जनमानस का स्वास्थ्य संरक्षण करने के आप प्रयास करते हैं. स्वास्थ्य संरक्षण और संवर्धन के लिए ये कार्य कर रही है. वर्तमान में ऐसी कॉलोनीज जहां पर योग के प्रसार और प्रसार की आवश्यकता है उसको हम चयनित करते हैं उस स्थान को और वहां पर विशेष शिविर लगाते हैं. इसके अलावा योग के प्रशिक्षण को निःशुल्क प्रातःकाल निःशुल्क प्रशिक्षण देते हैं. योग की साधना में लोगों को जोड़ने का प्रयास करते हैं. लोग अपना स्वास्थ्य बनाए रखे और इसका एक जीवन का अंग बना सके वह हमारा एक महत्वपूर्ण प्रयास है और उस प्रयास के माध्यम से हम ये चाहते हैं कि लोग अपने स्वास्थ्य को सुरक्षित रख सके, संरक्षित रख सके और अपने परिवार को बिना किसी मेडिसिन के स्वस्थता प्रदान कर सके. इस प्रकार का हमारा ये प्रयास है. इसके अतिरिक्त सामाजिक सरोकार की अनेक गतिविधियों को भी हम अपने साथ लेकर के चल रहे हैं, जिसमें कि ऐसे व्यक्ति जो कि अपने मेडिकल उपकरणों की जरूरत होती है, जो लोग अस्पताल से निवृत्त होते हैं अथवा किसी एक्सीडेंट से या अन्य किसी से बीमार हो जाते हैं, ग्रसित हो जाते हैं लंबी बीमारी से, उनको हम उपकरण निःशुल्क प्रदान करते हैं काम में लेने के लिए. जब वो काम में ले लेते हैं उसके बाद वो वापस हम उसे जमा कर लेते हैं. इस प्रकार की हम सेवाएं देते हैं. इसके अतिरिक्त रक्तदान शिविरों का आयोजन करते हैं. वह रक्त हम कैंसर हॉस्पिटल को प्रोवाइड करते हैं ताकि कैंसर रोगियों के लिए जो है वो काम आ सके. इसी तरह की अनेक ऐसी कार्य योजनाएं हैं. कृत्रिम हाथ की हम कार्य योजना हमने 3 शिविर लगाए हैं अब तक और उन 3 शिविरों में सैकड़ों लोगों को कृत्रिम हाथ प्रदान किए हैं रोटरी क्लब के माध्यम से. और इस प्रकार की सेवाओं में
हम संलग्न हैं। मैं इस मौके पर आपके संस्थान को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आप लोग ने जो हम चयन किया है उस चयन के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। विशेष रूप से अनुपम जैन जिन्हों की पिछले कई दिनों से अपने अदम उत्साह के साथ, अपार साहस के साथ, दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ लगे हुए हैं और इस आयोजन को सफल बनाने में अपनी टीम भावना के साथ सब लोगों को साथ लेते हुए लगे हुए हैं। बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। समय कमी है और मैं इसके इस अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। थैंक यू सो मच सर। एक्चुअली देयर आर सो मेनी वेज टू वर्क फॉर द सोसाइटी, द ओनली थिंग वी नीड दैट इज विल टू वर्क। और यहाँ जितने भी अवार्डीज हैं हमारे साथ, उनके पास वही विल पावर वो बहुत ज्यादा है, बहुत हाई है। इसीलिए अलग अलग तरीकों से, अलग अलग जरियों से उन्होंने समाज सेवा का कार्य करने की कोशिश की है। एंड सर इज वन ऑफ देम जिन्होंने योग के जरिए, आज की बिजी लाइफ में योग कितना इम्पोर्टेंट है वो हम सभी जानते हैं, तो उन्होंने योग के क्षेत्र को चुना समाज के फायदे के लिए, हमारे बेनिफिट के लिए। सो हेड्स ऑफ टू यू सर, थैंक यू सो मच टू बी हियर विद अस। नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस प्रोफेसर एस सी बरड़िया जी। प्रोफेसर एस सी बरड़िया जी वाइस चांसलर महर्षि अरविंद यूनिवर्सिटी एंड फॉर्मर प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ अकाउंटेंसी एंड बिजनेस स्टेटिस्टिक्स फैकल्टी ऑफ कॉमर्स यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान जयपुर। ड्यूरिंग हिज लॉन्ग टेन्योर सर हैज बीन डेजिग्नेटेड एज द प्रिंसिपल यूनिवर्सिटी कॉमर्स कॉलेज डायरेक्टर रिसर्च यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान जयपुर, University Coordinator National Service Scheme (NSS), Vice Principal University Commerce College, Convener of Board of Studies Department of ABST, Dean Faculty of Commerce and Management Maharshi Arvind Institute of Science and Management Jaipur. Sir has more than 30 years of research experience and has guided 25 PhD scholars, and presently 7 scholars are working under his guidance. He has guided more than 200 students of MCOM, MPhil, PGDCA, PGDPP and BBA. Sir has published 55 research and completed 55 research sir has papers sir has published and has completed 3 minor and 1 major research project. He is a member of All India Commerce Association and All India Accounting Association also. Welcome sir. Welcome in today's program. And without taking so much. जय जिनेन, आज की इस जूम मीटिंग में उपस्थित सभी महानुभावों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, सादर जय जिनेन। सर्वप्रथम तो मैं इस साईनाथ चैरिटेबल ट्रस्ट के आयोजकों को बहुत बहुत बधाई भी देना चाहूंगा, धन्यवाद भी देना चाहूंगा कि वो समाज सेवा के कार्य में जिस प्रकार से अपने विभिन्न क्षेत्रों में सेवाएं प्रदान कर रहे हैं विगत 12-13 साल से, जो कि बहुत ही सराहनीय है। क्योंकि देखिए, समाज में इस प्रकार के कार्यों की आवश्यकता निरंतर रहती है। समाज में ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिनको, जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए होते हैं और उनको इस प्रकार की सहायता की आवश्यकता निरंतर पड़ती है। तो इस प्रकार की संस्थाएं जो कि बिना किसी जाति और धर्म के इस ऐसे लोगों का चयन करती है जो कि इनको जिनको इस प्रकार की आवश्यकता होती है, चाहे वो एजुकेशन के क्षेत्र में उनकी आवश्यकता हो, चाहे उनके फूड वगैरह की आवश्यकता हो, चाहे उनको मेडिकल के क्षेत्र में सेवाओं की आवश्यकता हो, यानी कि जैसी जैसी आवश्यकता उनको पड़ती है उसी प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो बढ़ चढ़ कर आगे आते हैं और इस प्रकार का कार्य करते हैं। तो निश्चित रूप से वो सभी बधाई के पात्र हैं। जहाँ तक आज के इस कार्यक्रम का सवाल है, मैं नहीं समझता कि मैंने कोई इस प्रकार का कार्य किया है जिससे कि इस प्रकार का मेरा सम्मान यहाँ पर किया जाना चाहिए, लेकिन चूंकि समाज के विभिन्न वर्ग के लोगों ने और विशेष रूप से डॉक्टर अनुपम जैन ने जिस प्रकार से इस शस्त्र के साथ मुझे जोड़ा है और ये उपयुक्त पाया कि नहीं मेरा सम्मान होना चाहिए, तो मैं निश्चित रूप से ट्रस्ट के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूं। अनुपम जैन का भी विशेष रूप से आभार व्यक्त करूंगा कि उन्होंने इस प्रकार से
इस आज के मीटिंग आज के सम्मान समारोह के लिए मेरा नाम आगे बढ़ाया और आज के इस कार्यक्रम में मेरे को जोड़ा। जहां तक मेरा इस ट्रस्ट के साथ में अब आगे की जोड़ने की बात है, तो मैं आप लोगों को ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि यदि भविष्य में किसी भी प्रकार से सहयोग की आवश्यकता, चाहे वो किसी भी तरीके का सहयोग हो, अगर आवश्यकता हो तो मैं निश्चित रूप से अपने आप को धन्यवाद अपने आप को बहुत ही गौरवान्वित महसूस करूंगा कि आप मेरे को किसी भी रूप में अपने सेवाएं यदि आप समझें तो मेरे से सेवाएं ले सकते हैं। निश्चित रूप से मैं इसके लिए वॉलंटरीली अपने आप को आगे बढ़ाता हूं। तो बस क्योंकि जैसा कि अभी आपने देखा कि समय की बहुत अधिक सीमा है, लेकिन निश्चित रूप से इस ट्रस्ट के जो संस्थापक हैं डॉक्टर श्री आलोक गुप्ता जी, नितिन बघेरिया जी और लुहाड़िया जी और डॉक्टर अनुपम जैन, जो कि विशेष रूप से इस प्रकार के कार्यों में बढ़ चढ़ कर अपना हिस्सा ले रहे हैं, मैं सबके प्रति बहुत बहुत साधुवाद का भाव रखता हूं और आशा करता हूं कि वो भविष्य में भी बढ़ चढ़ कर इसी प्रकार से समाज के कार्यों में अपना सहयोग करते रहेंगे। तो पुनः आप सभी को एक बार बहुत बहुत मेरी तरफ से बहुत बहुत साधुवाद और निश्चित रूप से मैं ट्रस्ट का बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहूँगा। डॉक्टर रुचि गोयल जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से आज की मीटिंग का संचालन कर रही है, उनके प्रति भी मेरे बहुत बहुत मंगल कामनाएं, धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर कमिंग सर, थैंक यू। धन्यवाद सर फॉर योर सपोर्टिंग सपोर्टिव वर्ड्स, थैंक यू सो मच। एंड नाउ आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर सरोज कोचर जी, सोशल वर्कर और साथ ही साथ जैन धर्म की प्रवक्ता डॉक्टर सरोज कोचर जी। मैम हैज मोर देन 35 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस in educational field and she has guided 9 dissertations and 2 theses. Ma'am has published 20 research papers and 12 books also. और अगर हम उनके सम्मान की बात करें तो मैम भारत निर्माण संस्थान नई दिल्ली द्वारा साहित्य सम्मान मैम को दिया गया और नेशनल लेवल पर NSS इंदिरा गांधी पुरस्कार, 2 बार राज्य स्तरीय पुरस्कार उनको मिला और NSS इंदिरा गांधी पुरस्कार। शी इज अ मेंबर ऑफ बोर्ड ऑफ स्टडीज राजस्थान विश्वविद्यालय संस्कृत एंड शी इज अ मेंबर ऑफ जैन अनुशीलन केंद्र बोर्ड ऑफ स्टडीज सोमनाथ संस्कृत विश्वविद्यालय गुजरात एकेडमिक काउंसिल। डॉक्टर सरोज कोचर जी, मैम इज हियर विद अस, welcome ma'am, welcome in today's program. Saroj ma'am ka mic on nahi hai. ma'am aapka Anupam ji ek baar unko phone karke bole mic on karne ke liye. mic on internet jo hai wo on nahi hai shayad unka. main bol raha hu, phone karke bolta hu. मैम को ऑडियो ऑन करने में प्रॉब्लम आ रही है एक्चुअली, एक बार वो एक सेकंड के लिए ट्राई कर रही है एक बार वापस, ऑडियो ऑन करने में प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है। मैम ने वैसे चैट बॉक्स पे मैसेज भेजा है तो मैं मैम की तरफ से मैसेज पढ़ना चाह रहा हूँ। संस्था के सभी सम्मानीय सदस्य अपनी एकनिष्ठ समर्पण की भावना, आचरणीय आचरण, करणीय कार्य से विकास की अग्रधारा में बढ़ रहे हैं। आज हमें नवीन पाथवे भी मिल रहा है, आपके साथ कर्म भूमि में जुड़कर समाज की स्वस्थ संरचना में भी अपनी भूमिका का निर्वहन कर सकूं, इसी शुभेच्छु के साथ सभी का हार्दिक अभिनंदन अभिवंदन। थैंक यू सो मच अनुपम सर टू कन्वे द मैसेज ऑफ डॉक्टर सरोज कोचर जी एंड थैंक यू मैम टू बी हियर विद अस। We feel highly privileged to have you with us in this program and to express our honor
through this Lifetime Achievement Award. Thank you, ma'am. Now I would like to introduce Mrs. Saroj Gaudha ji. जो अपने पुत्र पंकज गोदा जी के साथ लगातार दवाइयां बनाने में सहयोग देती हैं और वो पिछले 12 वर्षों से प्रतिदिन 5 से 6 घंटे का समय दवाइयां देने में और उनकी सामग्री तैयार करने में लगाती हैं और उनका ये सहयोग समाज के लिए उनकी सेवा भावना उसकी हम जितनी भी प्रशंसा करें वो कम है। आज इस प्लेटफॉर्म पर SNCT के वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर मैम हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं कि आप निरंतर 12 वर्षों से समाज सेवा के इस कार्य से जुड़ी हुई हैं। प्लीज मैम प्लीज से फ्यू वर्ड्स टू आवर ऑडियंस। हम लोग करीब 10-15 साल से ये दवाइयां दे रहे हैं, मेरे परिवार मेरे बच्चों के साथ में मिलके हम लोग निःशुल्क दवाइयां दे रहे हैं, स्वाइन फ्लू, डेंगू, कोरोना, मलेरिया और कोविड में भी अभी ये दवाइयां जा रही हैं बराबर से और सब लोगों को बेनिफिट मिल रहा है। और जिसको भी हमारे मतलब जिसको भी किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो हेल्प चाहिए तो हम हमेशा तत्पर रहेंगे आपके लिए सेवा के लिए। और आपकी जो आप लोगों को बहुत बहुत आभार जो आप ये आपके ट्रस्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको, मैं बहुत आपका आभार मानती हूँ। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच इन सिंपल और पोलाइट शब्दों के लिए। जय जिनेंद्र जी। जय जिनेंद्र मैम धन्यवाद। नाउ इन दिस चेन ऑफ इंट्रोड्यूसिंग द एमिनेंट अवार्डीज ऑफ टुडेस फंक्शन आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस नवरत्न मल सिंघवी जी जो कि एक एमिनेंट सोशल वर्कर हैं और लगातार समाज सेवा और जैन समाज की सेवा के लिए विभिन्न जैन संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी सिंघवी जी से कि प्लीज सर एड्रेस आवर ऑडियंस और स्पीक फ्यू वर्ड्स फॉर द ऑडियंस। प्लीज सर। आई थिंक सर किसी रीजन से अभी आउट हो गए हैं, अभी तक तो थे। ओके सर, एक्चुअली बिफोर सम टाइम सर वाज हियर विद अस बट ड्यू टू सम सर्कमस्टेंसेस और ड्यू टू सम अर्जेंसी सर इज नॉट हियर विद अस। सो आई वुड लाइक टू कंटिन्यू विद द इंट्रोडक्शन ऑफ श्री सज्जन सिंह कोठारी जी हु हैज बीन राजस्थान लोकायुक्त। सज्जन सिंह कोठारी जी who has been granted extension of 3 years in office by Governor Kalyan Singh because of his work and because of his experience he has been granted extension as by Governor Kalyan Singh ji for the post of Rajasthan Lokayukt. An ordinance has been promulgated to amend section 5 of the Rajasthan Lokayukt and Up Lokayukt Act 1973. As you know it is not an easy process but it was done for his work and in line with the Lokayukt Act of Uttar Pradesh to enable extension in Kothari's term of 5 years that was to end on Saturday. So if sir is here with us in this meeting, so I would like to request sir to address our audience. Shri Sajjan Singh Kothari ji. Kothari ji bhi shayad nahi hai isme. Okay, so I think yes. Kothari sir is not here with us. Yes, he is not here with us. Okay, so thank you so much to all the awardees on behalf of SNCT कि उन सभी ने अपना precious time हमें दिया यहाँ function में वो हमसे जुड़े रहे। Thank you so much and now I would like to invite Mr. Nitin Bagheria ji for the formal word of thanks.
प्लीज सर। नितिन जी आपकी आवाज आने रही है। नितिन सर कैन यू हियर अस? नितिन जी आवाज नहीं आ रही है आपकी। नितिन जी आवाज नहीं आ रही है। Nitin sir, can you hear us? ओके रुचि मैम, नितिन जी की शायद ऑडियो में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आप प्रतीक जी को एक बार इनवाइट कर दीजिए थैंक्स के लिए, फिर आलोक जी उसके बाद टेक लेंगे माइक को। एक बार प्रतीक जी को थैंक्स के लिए इनवाइट कर दीजिए। सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट पहले आलोक जी के लिए वोट ऑफ थैंक्स लास्ट में दे दूंगा। ओके आलोक जी पहले आप आ जाइए। ओके आलोक जी इज हियर विद अस। या प्लीज प्लीज एक्सप्रेस योर थैंकफुलनेस टू ऑल द delegates here with us in this meeting. Alok ji, aapke do chal rahe hain sir. Alok ji, ek mein aapka do agar chal rahe hain to dono mein स्पीकर बंद कर दें। यस आलोक जी बोलिए। आपका माइक ऑन नहीं है सर। प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ प्लीज सर। आलोक जी यू आर नॉट ऑडिबल। आई एम ऑडिबल। या यार ओके आपका इको हो रहा है। इको आप अपना दूसरा कोई अगर सिस्टम ऑन है तो उसको ऑफ कर दीजिए। आई थिंक देयर इज सम टेक्निकल इशू। आलोक जी आपका दूसरे सिस्टम का स्पीकर बंद करें। Now it's audible. Yeah, audible. आवाज क्लियर है। Audible now. एक बार दोबारा तहे दिल से आप सबको नमस्कार। जो आप लोगों ने यहाँ सम्मानित गणने आके हमारा मान बढ़ाया और हमें आशीर्वाद दिया, ये हम लोगों के लिए सबसे बड़ी बात थी। साइना चैरिटेबल ट्रस्ट कोई एक नहीं है, ये हम सबका एक एफर्ट है इस समाज के प्रति। हम एक नहीं है, हम सब मिलकर एक है। एक व्यक्तित्व या एक छवि नहीं है, ये हम सबका एक ग्रुप है जिसमें हम समाज के लिए निरंतर काम करते हैं। और आप लोगों के आशीर्वाद से, आप लोगों के सहयोग से हम लोग आप लोगों ने सबने कहा कि आप लोग इस समाज के लिए कार्य करते आए हैं और ये उम्र आपने पूरी समाज के लिए कार्य करते करते ही निकाल दी। वही आशीर्वाद हम लोगों को चाहिए कि हम बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी डर के और बिना किसी रोक टोक के हम इस समाज के लिए कार्यरत करते रहें। जो इस समाज के जरूरतमंद लोग हैं उनका हम सहयोग देते रहें और उनको हम सहयोग करते रहें। मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आप सभी का, हमारी सारी टीम मेंबर्स का, हमारे को होस्ट का, जिन्होंने आज
तहे दिल से करना चाहता हूँ हमारे अनुपम जी का और हमारे प्रतीक जी का, जिन्होंने आप लोगों को लाने में, आप लोगों को हमसे जोड़ने में जो अथक प्रयास किया है वो काफी सराहनीय है। और इसमें सबसे ज्यादा प्रयास रहता है हमारे नितिन जी वगेरिया का, जिनकी आवाज अभी आप लोग नहीं सुन पाए किसी कारणवश, जो सबसे ज्यादा हम लोगों में सबसे ज्यादा टीम में एनर्जेटिक रहते हैं। बाकी सारे टीम मेंबर्स का भी मैं धन्यवाद करता हूं और आप सब लोगों से आशीर्वाद की कामना करता हूं कि इस तरह के प्रयास हम करते रहें। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। मैं एक बार रुचि जी, मैं एक बार सब कहना चाहूंगा, अगर कोई भी जना जो इस मीटिंग में अभी है प्रेजेंट, अगर वो कुछ वर्ड बोलना चाहते हैं तो प्लीज अपना एक बार माइक ऑन करके वो बोलें। If someone wish to say something to the audience, please unmute yourself. मैं अनिल मेहता बोलना चाह रहा था एक मिनट के लिए। जी बिल्कुल। Yes, आज sir, definitely. सुंदर कार्यक्रम के लिए आप सभी हार्दिक धन्यवाद के पात्र हैं और विशेष तौर पर इस कार्यक्रम की सारी रूपरेखा देने के लिए और साथ ही सुंदर संचालन के लिए डॉक्टर अनुपम जैन और रुचि जी का विशेष तौर पर आभार। रुचि जी ने बहुत सुंदर ढंग से पूरे कार्यक्रम का संचालन किया और पूरा कार्यक्रम बहुत अच्छा रहा। तो मैं समझता हूँ कि हम सभी अवार्डीज की ओर से और उपस्थित सभी जो भी लोग जुड़े आज के कार्यक्रम में उन सबकी ओर से मैं आपका उन्हें बहुत बहुत आभारी हूं। थैंक यू वेरी मच। इस शुभकामना के साथ के जिस पवित्र उद्देश्य के साथ इस ट्रस्ट की स्थापना की है, ये उद्देश्य हमेशा इसी तरह से प्राप्त होते रहे और इस संस्था की जो एक जो मिशनरी है, खास मैं कहूंगा कि आप जिस मिशन के साथ आप लगे हुए हैं, जो आपका ध्येय परवान चढ़े और नई ऊंचाइयों को नए कीर्तिमान करें, समाज के लिए अच्छे से अच्छे कार्यक्रम इस तरह से होता रहे और अधिक से अधिक लोग जुड़ सकें, इसी अभिलाषा के साथ, इसी कामना के साथ एक बार पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच सर। धन्यवाद सर। एनीवन हु वांट्स टू स्पीक एनीथिंग? रुचि जी, अशोक जी से भी एक बार कहिए, हमारी जो संस्था के कोलकाता ब्रांच जो चला रहे हैं अशोक जी हैं वो। अशोक जी अग्रवाल। अशोक जी भाई साहब, अशोक जी अग्रवाल हैं क्या? हाँ। नमस्कार साहब। नमस्कार अशोक जी। नमस्कार। नमस्कार सर। मैं आपके साथ बहुत नया नया जुड़ा हूँ और अभी मेरी कोई गतिविधि कलकत्ते में बहुत शुरू ही नहीं हुई है। असल में टीम बनाने की कोशिश में लगा हुआ हूं और यहां से जितना हो सकता है, जितना हो सकेगा मैं भी करने का प्रयास करूंगा। ये सारा काम एक टीम वर्क की तरह होता है, अकेले के प्रयास से होना मुश्किल होता है और इसी कामना के साथ मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करता हूँ कि मैं भी इस नेक और पवित्र काम में आप लोगों के साथ जुड़ा रहूं। धन्यवाद। धन्यवाद सर। ऑल द बेस्ट। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू सर। धन्यवाद अशोक जी। एक अपने दिव्यांग दिव्यांग सोसाइटी डॉक्टर आशीष जी, किशन खेमनानी जी, विनय गुप्ता जी, प्रतीक जी, ये लोग हैं तो इनको भी मंच पे ले आइए एक बार। लेके आता हूं। अमजद भाई हैं। अमजद भाई, आप कुछ कहना चाहेंगे? अमजद भाई भी है तो सही इसमें, बट माइक वो बंद कर रखा उन्होंने। अच्छा ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, अगर कोई कुछ बोलना चाहता है ठीक है, नहीं तो अपनी इस मीटिंग को कंक्लूड करते हैं। सो आई थैंक्स एवरीवन।
who attend this meeting. And बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों सबका, आप लोगों का साथ हमारे लिए बहुत प्रेरणादायक होता रहता है, जिससे हम आगे बढ़ के काम करें. और हम चाहते हैं कि समाज सेवा में सब जने जो भी जुड़ना चाहे वो SNCT से जुड़ सकता है. मैं खुद रोटरी क्लब का मेंबर हूँ, मैं जयपुर जैन सभा का मेंबर हूँ, अशोकनगर जैन समाज का मेंबर हूँ, राजस्थान जैन समाज का भी मेंबर हूँ, कुछ एक में मैं पदाधिकारी हूँ. हम सारी संस्थाओं में ही कुछ ना कुछ सोशल एक्टिविटी करते हैं और ह्यूमन नेचर भी है कि सोशल एक्टिविटी करना चाहिए. उससे जैनियों में तो ये कहते हैं कि दान करने से पुण्य बढ़ता है. इसी के साथ मैं अपने शब्दों का विराम देता हूँ और मैं आप सबसे निवेदन करूंगा प्लीज खड़े हो जाएं नेशनल एंथम के लिए. To dedicate our efforts in the form of Rashtriya Gaan, I request everyone to stand for national anthem, please. एक सेकंड चालू कर रहा हूँ. प्रतीक जी ऑडियो नहीं आ रहा है. मैं वही देख रहा हूँ. स्टार्ट से दोबारा से स्टार्ट करें. आई थिंक सब कोई ऑडियो में प्रॉब्लम है. कोई नहीं, हम गा लेते हैं. हाँ, अपन गा लेते हैं. जैन यस स्टार्ट. जन गण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्तल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा. तब शुभ आशीष मांगे, तब शुभ आशीष मांगे गाए तब जय गाथा. जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. जय हिंद जय हिंद जय भारत जय भारत. Thanks all of you for coming and gracing this occasion. Thanks a lot. Thank you so much to everyone for the successful organization of this program. I would like to thank SNCT and all the members, all the dignitaries present here for this program. Thank you. I wish to congratulate all the awardees. Thank you, ma'am, for you and also. Thanks to Ruchi, ma'am. Thanks to you also. Thank you, sir. Thank you so much. You have done a wonderful job. It's my pleasure, sir, to be a part of this program. Thank you so much. Thank you. Okay, thank you.